الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال تبارك وتعالى كما ورد في سورة الزاريات وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال جل وعلا كما ورد في سورة يوسف إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين يا رب العالمين دینی بھائیوں اور بہنوں اور بیٹوں اور بیٹیوں میری آج کی گفتگو کا عنوان جو پہلے سے طے ہے نجات کی راہ لیکن میں آج چاہتا ہوں کہ جو دعائیں میں عام طور پر اپنی گفتگو کے شروع کرنے سے پہلے مانگا کرتا ہوں ان کی طرف خصوصاً توجہ آپ کی مبذول کرا دوں اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اے اللہ ہمیں ہر اس بات کا الہام کر دے ہمارے دلوں میں ہر وہ بات ڈال دے جو ہمارے رشد کی ہدایت کی فوز کی کامیابی کی فلاح کی ہو اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ اے اللہ ہمیں حق کو حق دکھا ہم اس میں دھوکہ نہ کھا جائیں مغالطے میں نہ مبتلا ہو جائیں اور اسے قبول کرنے کی اختیار کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما محض حق کو سمجھ لینا کافی نہیں ہے بلکہ الٹا نقصان دہ ہے اگر اسے اختیار کرنے کے لیے انسان تیار نہ ہو اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ ہمیں باطل کو باطل ہی دکھا ایسا نہ ہو کہ ہم غلطی سے باطل کو حق سمجھ بیٹھے اور اے اللہ ہمیں اس باطل سے اجتناب کرنے کی اس سے بچنے کی ہمت عطا فرما اللہم وفقنا لما تحب و ترضا اور اے اللہ ہمیں ہر اس کام کی توفیق عطا فرما جو تجھے پسند ہے اور جن سے تو راضی ہوتا ہے یہ دعائیں آپ میں سے ہر شخص اچھی طرح شعوری طور پر اس وقت اپنے دل میں مانگ لیں اور پھر میری گفتگو کو سماعت فرمائے نجات کا لفظ جو میں نے استعمال کیا ہے وہ ان کئی الفاظ میں سے سب سے نچلی سطح کا لفظ ہے جنہیں قرآن مجید کامیابی کے لیے استعمال کرتا ہے بہت سے الفاظ آپ نے سنے ہوں گے فوز اولئک هم الفائزون وہ کامیاب لوگ ہیں رشد اولئک هم الراشدون وہ لوگ ہیں کہ جو بڑے نصیب والے ہیں فلاح اولئک هم المفلحون وہ ہیں اصل میں کہ جنہوں نے
बुलंद तरीन कामयाबी हासिल कर ली। सआदत फामल्लज़ीन सुईदू, इनमें सबसे नीचे का लफ्ज है नजात, नजात से ऊपर है फौज, फौज से ऊपर है फलाह, ये उसकी हायर डिग्रीज हैं। जैसे कामयाबी इम्तिहानात में एक महज पास हो जाना है और एक उसमें ए ग्रेड्स लेकर आना है, या हमारे यहां वो डिवीजन शुमार होते हैं, फर्स्ट डिवीजन है, सेकंड डिवीजन है। तो ये कई इस्तलाहात हैं, फौज, फलाह, रोस्ट, सआदत, सबसे कम ला, सबसे नीचे, सबसे कम निजात। वमाली अदउकुम इलन नजात व तदउनी इलन नार, तो कम से कम जो कामयाबी की शराइत इस्लाम में है आज हमें उन पर गुफ्तगू करनी है। अल्लाह ताला हमें उससे ऊपर बढ़ने की तौफीक दे, रोशत और फौज और फलाह की मंजिलों से हम किनार फरमाए। लेकिन जाहिर बात है कि ये तमाम मंजिलें बाद में हैं, पहले कामयाबी तो हो। जहां तक इस नजात की राह का ताल्लुक है इसके मौजू पर, क्योंकि कुरान मजीद की जामे तरीन सूरत जो इस लेवल पर गुफ्तगू करती है और जामे तरीन है, वो सूरतुल असर है। वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्लल्लज़ीना आमनू वामिल सालिहात वतवासो बिलहक वतवासो बिस्सब्र, साबित हुआ ये बेस लाइन है, इससे नीचे तो निजात ही नहीं है, वो तो खुसरान है, नाकामी है, ये बेस लाइन है। इसीलिए मेरा जो किताब चाहे निजात की राह सूरतुल असर की रोशनी में, द रोड टू सेल्वेशन इन द लाइट ऑफ सूरतुल असर, उर्दू में भी है, अंग्रेजी में भी है। तो जैसा कि मैंने बताया था अपनी तर्जुमा कुरान के नशिस्तों में कि मैंने इसी सूरतुल असर पर बेस करके एक मुंतखब निसाब कुरान मजीद के मुताले का, सिलेक्टेड कोर्स ऑफ स्टडी, ये मुरतब किया, जिसमें आम की गुठली जिस तरीके से वो शय है जिससे पूरा आम का दरख्त वजूद में आ जाता है, ऐसे ही सूरतुल असर है जिससे पूरा कुरान जो है खुलता चला जाता है। किताब उन रुह के मत आया तो सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर, कुल कुरान सूरतुल असर में है। इस पर मेरे ऑडियोज हैं, वीडियोज हैं, पूरा मुंतखब निसाब भी समझिए सूरतुल असर की तफसीर है। बहरहाल इस मौजू पर मैंने गुज़श्ता 35 सालों में ला तादाद मरतबा गुफ्तगू की, लेकिन आज मैं जरा एक मुख्तलिफ जाविये से, मुख्तलिफ उसलूब में, बातें वही, हक तो एक है, जहन्नम एक ही होगी, उसके अंदर दाखले के दरवाजे, लहा सबातो अबवाब, जन्नत है उससे दाखले के दरवाजे मुख्तलिफ हैं, हक एक है, लेकिन अप्रोच उस तक जाने के लिए रास्ते हैं बहुत से। तो मैं आज जरा एक मुख्तलिफ उसलूब से वही बातें आपके सामने दोहराऊंगा। मुख्तलिफ उसलूब का फायदा होता है, जिस बात को इंसान एक खास अंदाज से सुनते रहने का आदी हो जाए फिर उस पर तवज्जो नहीं करता। बहुत मरतबा सुनी है यही बात है, लेकिन जरा सा उसलूब बदल दीजिए तो जहन जो है वो बेदार हो जाते हैं और एक नई आमादगी पैदा हो जाती है बात को समझने के लिए। इसीलिए वो बड़ा प्यारा मिसरा है कि एक फूल का मजमू हो तो 100 रंग से बांगू, बात तो एक ही फूल को डिस्क्राइब करना है लेकिन उसको इस तरह से करूं, उस तरह से करूं, ऐसे करूं, और इसी को कुरान मजीद ने इस्तेमाल किया। ये असल उसलूब कुरान का है, कजा लेकर नुसर्रिफुल आयात, तसरीफुल आयात, आयात को गर्दिश देना, एक आयत में एक मजमून पहले है दूसरा बाद में है, दूसरी आयत में दूसरा मजमून जो है वो पहले आ गया है और पहला जो है वो बाद में ले आए। या अय्युहल्लज़ीन आमनू कूनू कव्वामीन बिलक़िस्त शुहदा लिल्लाह, ये सूरह निसा में है। या अय्युहल्लज़ीन आमनू कूनू कव्वामीन लिल्लाह शुहदा बिलक़िस्त, ये आपको सूरह मायदा में मिल जाएगा। ले यकून अर रसूल शहीदन अलैकुम व तकूनू शुहदा अलन्नास, ये सूरह हज में है।
لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا, یہ سورہ بقرہ میں ہے. تصریف الآیات, کذلک نصرف الآیات. تو میں آج کوشش کر رہا ہوں تصریف آیات کے اس اسلوب کو کسی درجے میں, قرآنی اسلوب ہے اس کو کاپی کرنا بھی آسان نہیں ہے, کوشش کروں گا اس سے اپنی وہی بات جو آپ میں سے بہت سے حضرات کے سامنے اس سے پہلے بہت مرتبہ آ چکی ہوگی لیکن نئے اینگل سے. وہ اینگل کیا ہے؟ اللہ کا دین کا ایک ہی تقاضا ہے انسان سے, وہ تقاضا جس کے بارے میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ 100 بات کی ایک بات, ایک بات. جیسے اردو کا ایک محاورہ ہے, ہاتھی کے پاؤں میں سب کے پاؤں, وہ اتنا چوڑا پاؤں ہے کہ وہ سب پاؤں رکھ دیں تو اس میں آ جائیں. طریقے سے ایک بدو صحابی آئے تھے حضور سے, انہوں نے ایک سوال کیا تھا کہ مجھے کل دین کی بات ایک جملے میں سمجھا دیجئے. آپ نے فرمایا ہاں ٹھیک ہے آؤ. قل آمنت باللہ ثم استقم, دیٹس آل. اللہ پر کہو کہ میں اللہ پر ایمان لایا, پھر اس پر جم جاؤ. اسی طرح آج میں آپ سے دین کا کل تقاضا, اللہ کا کل مطالبہ. اور میرے ذہن میں وہ آیت آ رہی ہے کلا لما یقض ما امر, ہم نے ایک ہی تقاضا انسان سے کیا, اس نے اس کو پورا نہیں کیا. اور میرے ذہن میں اس وقت ایک سین آ رہا ہے, وہ جو پکچر بنائی گئی تھی حضور کی سیرت پر, دی میسنجر آف اللہ, دی میسنجر آف گاڈ, پر اس میں دکھایا گیا ہے کہ ابو طالب بستر وفات پر ہیں, آخری وقت ہے, قریش کا وفد آیا ہے الٹیمیٹم لے کر کے, ابو طالب اب ہمارا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا, یا تو اپنے بھتیجے کو روک لو ورنہ پھر آئیے اوپن, پھر ایک اوپن چیلنج ہے, کھلے میدان میں مقابلہ کیجیے. ایک جملہ اس وقت اس پکچر میں ہے جو کہا ابو طالب نے, ون ورڈ, My nephew demands from you only one word. اس نے تم سے کیا تقاضا کیا ہے؟ تم سے دولت نہیں مانگی, تم سے مال نہیں مانگا, تم سے حکومت نہیں مانگی, کچھ بھی تو نہیں مانگتا وہ. ایک بات مانگتا ہے, ایک کلمہ تک مانگتا ہے. ابو جہل نے فوراً ریٹارٹ کیا, The one word he demands demolishes all the gods. وہ ایک بات اس کی ایسی ہے کہ جو ہمارے سارے معبودوں کا تیا پانچا کر کے رکھ دیتی ہے, ختم کر دیتی ہے. ایک بات, دین تو ایک بات ہے. اسی انداز میں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اللہ کا کل تقاضا, دین کا کل تقاضا ایک لفظ میں ہے, وہ لفظ ہے عبادت. تمام انبیاء کی دعوت آپ قرآن مجید میں مختلف مکی صورتوں میں پڑھیں گے, ان اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ, اللہ کی عبادت کرو, تمہارا اس کے سوا کوئی الہ کوئی معبود نہیں. خود قرآن کی دعوت صرف اس فرق کے ساتھ کہ پہلے انبیاء کہتے تھے یا قوم اعبدوا اللہ, اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو, اللہ کی بندگی کرو. حضور چونکہ بھیجے گئے پوری نوع انسانی کے لیے تو یہاں خطاب ہے یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون, اے لوگو, اے بنی آدم, بندگی کرو, پرستش کرو اپنے رب کی جس نے تمہیں پیدا کیا. سورہ زاریات میں فرمایا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, تمہاری غایت تخلیق ہی یہ ہے, ہم نے تمہیں پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ تم ہماری بندگی کرو, ہماری عبادت کرو. اور وہی 100 بات کی ایک بات حضرت یوسف نے اپنے قید خانے کے ساتھیوں سے کہی تھی, ان الحکم الا للہ امر لا تعبدوا الا اياه ذلک الدین القیم. ایک جملے میں کل دین قیم ہے, مکمل دین ہے, اس کے سوا کسی اور کی عبادت اور بندگی نہ کرو. ایک لفظ ہے, ایک تقاضا ہے, ہم پورا کر دیں
तो नजात भी है, फौज भी है, फलाह भी है, रुश्द भी है, सआदत भी है, हिदायत भी है, सब कुछ। लेकिन अब यह कि यह इबादत है क्या? इबादत के पांच अज्जा, बल्कि अज्जा का लफ्ज मैंने गलत शुमार किया, इस्तेमाल किया, दो तो है लाजमी अज्जा, लाजमी, और तीन उसके जिमनी पहलू हैं। तो दो जमा तीन पांच, ये पांच बातें अगर याद नहीं रहती हैं तो इबादत का तस्वुर आपका दुरुस्त नहीं होगा। आखिर कोई इतनी बड़ी बात है कि तमाम नबी इसी की रट लगाते रहे, इसी की तकरार करते रहे? कोई इतनी बड़ी बात है कि अबदी फौजो फलाह और रुश्त और सआदत इसके साथ वाबस्ता है? कोई बहुत बड़ी बात है, मामूली बात तो नहीं। अबदी जहन्नम और अबदी जन्नत, कितना फर्क है, और वो इसी एक लफ्ज के साथ वाबस्ता है। इबादत है क्या? इसके दो जो लाजमी अज्जा हैं उनमें से एक की मिसाल है जिस्म। ये मेरा जिस्म, ढाई मन वजन है इसका, ये मेरा जिस्म है। एक इसमें रूह है, वजन वगैरह नहीं है, ना नजर आती है, लेकिन असल इंसान वो रूह है। इसी तरह इबादत का जो जसद जाहिरी है, जो नजर आता है, पैल्पेबल है, महसूस होगा, सामने आएगा, वो है इताअत कुल्ली, टोटल ओबीडियंस, विदाउट एनी रिजर्वेशन, कोई इस्तिस्ना ना हो, मुखलिसीन लहुद्दीन, इताअत को उसके लिए खालिस कर, टोटल ओबीडियंस। ये है जसद, ढाई मन जो है इबादत वो ये है। और इसकी रूह क्या है? अल्लाह की मोहब्बत। ये इताअत मोहब्बत के जज्बे से सरशार होगा तब तो इबादत है, वरना इताअत है सिर्फ। इताअत तो इंसान हुक्मरानों की भी करने पे मजबूर हो जाता है। हम अंग्रेजों की इताअत करते थे, आप यहां बहुत से ऐसे कवानीन की इताअत करते हैं जो आपको पसंद नहीं है, मजबूरी है, आ गए हैं, रह रहे हैं, क्या करें। लेकिन जब आउट ऑफ लव, इंटेंस लव, जब किसी की टोटल ओबीडियंस कबूल की जाएगी तो यह इबादत है। ये दो है अज्जाए लाजिम। इसको बड़ी खूबसूरती से इमाम इब्ने तैमिया और हाफिज इब्ने कय्यम उन्होंने बयान किया है। अल इबादत तजमाउ असलैन, गायत अल हुब मा गायत जुल्ल वल खुजू, दो चीजें जमा होती हैं तो इबादत पूरी होती है। इंतहा दर्जे की मोहब्बत और इंतहा दर्जे की आजजी और इताअत और सरफगंदगी किसी के सामने, ये दोनों चीजें इताअत के लाजमी अज्जा हैं इबादत के। और इन दोनों के बारे में एक बात और नोट कीजिए, इन दोनों के एतबार से अल्लाह और उसका रसूल ब्रैकेटेड हैं, साथ जुड़े हुए, इसलिए कि अल्लाह की इताअत रसूल की इताअत के जरिए है। वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला लियुताअ बिइज़्निल्लाह वमन युति रसूल फ़क़द अता अल्लाह, वो रिप्रेजेंटेटिव है, वो नुमाइंदा है अल्लाह का, लिहाजा अल्लाह की इताअत अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। इताअत में ये दोनों ब्रैकेटेड हैं। यही वजह है कि कानून इस्लामी की मुस्तकिल सोर्सेज जो हैं वो यही दो हैं, अल्लाह की किताब और उसके रसूल की सुन्नत। इसी तरह मोहब्बत में भी दोनों ब्रैकेटेड हैं। अल्लाह की मोहब्बत, उसके रसूल की मोहब्बत। वल्लज़ीन आमनु अशद्द हुब्बन लिल्लाह, शदीद तरीन, अशद्द, ईमान का लाजमी तकाजा यह है कि शदीद तरीन मोहब्बत आपके दिल में अल्लाह से हो।
اور حضور نے فرمایا لا یومن احدکم حتا اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین, تم میں سے کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اسے اس کے باپ اس کے بیٹے اور تمام انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. اطاعت اور محبت میں دونوں بریکٹڈ ہیں, اللہ کی اطاعت رسول کی اطاعت, اللہ کی محبت رسول کی محبت. بلکہ ایک نقطہ اور نوٹ کر لیجئے, نظری طور پر بالا تر اطاعت اللہ کی ہے اور بالا تر محبت اللہ کی ہے, اور دوسرے درجے میں اطاعت رسول کی ہے اور دوسرے درجے میں محبت رسول کی ہے. عملاً ایک ہے نظری چیز, ایک ہے عملاً. عملاً اصل اطاعت رسول کی ہے, اللہ کی اطاعت اس کے تابع ہے. کیوں؟ اللہ کا حکم بھی تو رسول نے دیا ہے, وہ بھی رسول کے منہ سے ہمیں اب تک پہنچا ہے. بمصطفیٰ برسا خیش را کے دین ہم اوس اگر بہو نہ رسی دی تمام بولا بھی. تو اطاعت تو بن گئی رسول کی, اسلم رسول ہی نے بتایا اللہ کا یہ حکم آیا تو ہم مان رہے ہیں. اسی طرح بڑا پیارا مصرع ہے اقبال کا, از خدا محبوب تر گردد نبی, اللہ سے بھی کہیں زیادہ محبوب ہو جاتا ہے اللہ کا نبی. اس کی وجہ بھی ہے, اللہ کا ہم کیا تصور کریں, اللہ کی فیلنگز کا ہمیں کیا اندازہ ہو سکتا ہے, کوئی فیلنگز ہیں کیا ہیں. رسول کو ہم ایک ہیومن بینگ کی حیثیت سے ویژولائز کر سکتے ہیں. رسول کو بھی چوٹ لگی تھی, دل پر چوٹ لگی تھی. رسول کے پاس بھی بیٹی آئی تھی, بڑی پیاری بیٹی, فاطمہ تو بضعت منی, ابا جان اب تو عام لوگوں کے ہاں بڑی فراوانی ہو گئی ہے. ذرا یہ دیکھیے, میرے ہاتھوں پر گٹے پڑے ہوئے ہیں چکی پیسنے کی وجہ سے, میرے کندھے کے اوپر نشان پڑ گئے ہیں, مشکیزے میں پانی بھر کر لاتی ہوں, مجھے بھی کوئی کنیز کوئی غلام عنایت ہو جائے. ہم پوری طرح ویژولائز کر سکتے ہیں کیا فیلنگ ہوگی محمد کی اس وقت صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہم ویژولائز کر سکتے ہیں نا کہ کیا کلیجہ اللہ نے دیا تھا کہ فرمایا بیٹی نہیں یہ چیزیں ہمارے لیے نہیں, تمہیں میں اس سے بہتر چیز دیتا ہوں. 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, 33 مرتبہ اللہ اکبر ہر نماز کے بعد کہہ لیا کرو, یہ کہیں زیادہ بڑی قیمتی ہے. ہم محسوس کر سکتے ہیں کہ رسول کے دل پر کیا بیتی تھی جب حضرت حمزہ کی اعضا بریدہ لاش سامنے آئی ہے کہ ناک کٹی ہوئی ہے, کان کٹے ہوئے, پیٹ چاک ہے, کلیجہ باہر نکلا ہوا, اسے چبایا گیا. بٹ واٹ از فیلنگس, اور کیا پہاڑ جیسا دل اللہ نے دیا تھا, کیسے جبر کیا ہے, کیسے صبر کیا ہے. اگرچہ ایک وقت میں آ کر بات ظاہر ہو گئی جب مدینے میں واپس پہنچے ہیں اور انصار کے گھروں سے عورتوں کے بین کرنے کی ماتم کرنے کی آوازیں آئیں تو الفاظ نکل گئے, اما حمزہ تو فلا بوا کی لہو, ہائے حمزہ کے لیے تو کوئی رونے والی بھی نہیں ہے. حمزہ مہاجر ہے, یہاں حمزہ کا کون رشتہ دار, کون عورتیں رشتہ دار ہیں اس کی جو اس کا ماتم کریں گی. ہاں مکے میں ہوتا حمزہ عبد المطلب کا بیٹا اور یہ حادثہ ہوا ہوتا تو پورے مکے میں کوہرام ہوتا. آخر فیلنگز تھے کہ نہیں؟ اس لیے از خدا محبوب تر گردد نبی. بہرحال یہ دو چیزیں, میں نہیں چاہتا کہ بات زیادہ دور نکلے, کلیئر کٹ ہمیں آگے چلنا ہے. ایک تقاضا, 100 بات کی ایک بات, عبادت کرو خالصتاً اللہ کی. عبادت کے دو اجزاء لازم, اطاعت کلی ایبسولیوٹ اوبیڈینس ٹوٹل اوبیڈینس وداؤٹ اینی ریزرویشن وداؤٹ اینی ایکسپشن, کوئی استثناءات نہ ہو. زندگی کا ہر گوشہ, زندگی کا ہر پہلو, ظاہری ہو باطنی ہو داخلی ہو خارجی ہو انفرادی ہو اجتماعی ہو آئلی ہو قومی ہو سیاسی ہو
हर एतबार से अल्लाह की इताअत, और ये इताअत हो अल्लाह की मोहब्बत के जज्बे से सरचार होकर, और इन दोनों चीजों में अल्लाह के साथ नजरी तौर पर, सानवी तौर पर, अमलन अव्वलन मोहब्बत रसूल और इताअत रसूल शामिल है। तीन चीजें जिमनी हैं और ये जिमनी चीजें एक्सक्लूसिव अल्लाह के लिए, खालिस अल्लाह के, ये रसूल के लिए नहीं। नंबर एक, ताजीम के कुछ मजाहिर हैं, सजदा करना, कुनूत, ताजीमन किसी के सामने खड़े होना, हाथ बांध कर कंधे झुकाकर, यह कुनूत कहलाता है। खड़े होना ताजीमन, झुकना ताजीमन, जिसमें रुकू भी है सजदा भी है, मुतलकन हराम किसी के लिए भी, यह सिर्फ अल्लाह की, यह मैनिफेस्टेशंस हैं इसकी, इबादत का मजहर है। तकूमू लिल्लाह कानितीन, अल्लाह के सामने खड़े रहा करो, सजदा करो, ये अल्लाह के सिवा किसी के। नंबर दो, दुआ सिर्फ अल्लाह से, न किसी नबी से, न किसी रसूल से, न किसी फरिश्ते से, न किसी औलिया अल्लाह से, न किसी बुजुर्ग शख्सियत से, किसी से नहीं। ला तदउ मा अल्लाह अहदा, रसूल से भी नहीं। अब इसमें कई अल्फाज नोट कर लीजिए, इस्तिदा, इस्तिगासा, इस्तिमदाद, इस्तियानत, वही मदद है, इस्तिंसार सिर्फ अल्लाह। हां, मादी कवानीन के तहत फिजिकल वर्ल्ड में हम मदद मांग सकते हैं, जरा मुझे एक गिलास पानी ला दीजिए, मुझे जरा ये कर दीजिए, मालूम है पानी है, ये जाएगा ले आएगा, लेकिन बिल गैब मदद किसी से मांगना, इस्तगासा किसी से करना, इस्तेआनत किसी से करना हराम है, इबादत को जीरो से जरब देकर जीरो कर देता। नंबर तीन, इखलास और एहतिसाब सिर्फ अल्लाह, जो नेक काम करे सिर्फ उसकी खुशनूदी के लिए, यहां तक कि हुजूर के सामने एक सहाबी ऐसे ही मुहावरे में रवा रवी में कह बैठे, माशाअल्लाह व माशेता, जो आप चाहें और अल्लाह चाहे, फौरन डांट दिया, अजालतनी लिल्लाह निद्दन, तुमने मुझे अल्लाह का मद्दे मुकाबिल बना दिया, मशीयत सिर्फ उसकी, वमा तशाऊना इल्ला यशा अल्लाह, कोई नेक काम सिवाय उसकी रजा जुई के लिए अगर किसी और के लिए किया गया, रिया है, सुमा है, दिखावे के लिए है, शोहरत के लिए है, दुनिया कमाने के लिए है, लीडरी चमकाने के लिए है, इख्तदार हासिल करने के लिए है, कोई भी और मकसद अगर शामिल हुआ, जीरो से जरब खाकर पूरी इबादत जीरो हो जाएगी। एहतिसाब, बदले की तवक्को सिर्फ अल्लाह से, ये लफ्ज आप खास तौर पर सुनते रहे होंगे इन दिनों बहुत, मन साम रमजान ईमान वहतसाबन गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बे, वमन काम रमजान ईमान वहतसाबन गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बे, वमन काम लैलतुल क़द्र ईमान वहतसाबन, ईमान के साथ एहतिसाब क्यों आ रहा है, इसका अजर व सवाब सिवाय अल्लाह से और किसी से तवक्को ना। ये पांच चीजें हैं जहां तक इताअत का ताल्लुक है, उसमें एक एक्सेप्शन नोट कर लीजिए, कहीं किसी वक्त निसियान से, खता से, या जज्बात के तूफान में आकर कोई गलत हरकत कर बैठा, लेकिन फौरन तौबा कर ले, यह मुस्तस्ना है। मैंने तीन अल्फाज कहे, खता, आप नहीं समझते थे कि जो मैं करने चला हूं यह डिसोबीडियंस है, आपको पता ही नहीं था, खता हो गई, निसियान, भूल गए, एक वक्त ऐसा है कि आदमी के ऊपर गफलत का
एक पर्दा पड़ जाता है। हुजूर खुद फरमाते हैं इन्नहु ला युगानु अला कल्बी व इन्नी लस्तगफिरुल्लाह फी कुल यौमिन सबईना मर्रा, मेरे दिल पर भी कभी कभी हिजाब सा आ जाता है, मैं रोजाना 70-70 मरतबा इस्तिगफार करता हूं अल्लाह। तो हम अपने हिजाबात पर हुजूर के हिजाब को कयास नहीं कर सकते, चे नस्बत खाक रबा आलम पाक वो कोई और शय है, ये कुछ और शय है, लेकिन यह कि बाहर पर्दा तो पड़ता है, उसमें कोई गलत हरकत सरजद हो गई। या नंबर तीन, जज्बात का कोई हैजान था जिसने के ओवर पावर कर दिया, इंसान की कुव्वत इरादी को मुअत्तल कर दिया, कोई गलत हरकत सरजद हो गई, लेकिन फिर तौबा फौरन। انما التوبه على الله للذين يعملون السوء بجهاله ثم يتوبون من قريب, जैसे ही तूफान गुजरा फौरन होश में आया, ये मुझसे क्या हो गया, لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وان لم تغفر لي وترحمني لاكونن من الخاسرين। अब ये दुआ रहे गिड़गिड़ाकर, अल्लाह माफ कर दे, इट विल बी रिटर्न ऑफ, इट विल बी एक्सपंज्ड, महफ कर दिया जाएगा, युकफ्फिर अन्हु सय्यिआत ही, इसके मानी यही है। हां, इसके बरक्स अगर एक गुनाह भी जानबूझकर मुस्तकिलन करते रहे, एक, बाकी सारी 99% इबादत हो रही है, एक हराम शय को अपने लिए हलाल ठहरा लिया, शऊरी तौर पर इरादी तौर पर मुदावमत के साथ उसके ऊपर डेरे जमा लिए, वो एक गुनाह जो है वो पूरी इबादत को जीरो से दरब देकर जीरो कर देगा, और खुलूद फिन्नार, आग में हमेशा रहने की वईद। बला मन कसब सय्यतन व अहातत बिही खतीयतुहु फौलाएक असहाबुन नार हुम फीहा खालिदून। इन पॉइंट्स को अच्छी तरह नोट कीजिए, खता खता में फर्क है, गुनाह गुनाह में फर्क है। एक गुनाह गैर शऊरी तौर पर हो गया, खता से हो गया, निसियान से हो गया, वक्ती तूफान जज्बात का, किसी ऐसी महफिल में थे, मजलिस में थे, खो गए, गलती हो गई, फौरन मुतनब्बे हो गए फौरन, ये और है। जैसे कि आदमी, मुझे अच्छी तरह याद है एक मरतबा, और मैं भूलता नहीं उस वाक्य को, मैं मेडिकल कॉलेज में पढ़ रहा था, तो एक साइकिल पर जा रहा था कॉलेज, और स्लिपरी थी रोड, जब साइकिल स्लिप करती है तो पता नहीं चलता मैं कब गिर गया, गिरा हूं लेकिन मुझे पता उस वक्त चला जब उठ चुका था मैं, जब मैं गिरा था, क्योंकि आदमी वह पड़ा नहीं रहता, फौरन उठता। यह जो है फौरन उठना, सुम्मा यतूबूना मिन करीब, यह भी बाद में मालूम होता कि मैं गिरा था, जबकि उठ चुका होता आदमी, इतना इंस्टेंटेनियस होता मौत। यह है यतूबूना मिन करीब, और इसको अल्लाह ने अपने जिम्मे, इन्नमत तौबतो अलल्लाह, अल्लाह के जिम्मे है ये कि वो ऐसे शख्स की तौबा कबूल करे। इन्नमत तौबतो अलल्लाह लिल्लज़ीन यअमलून सूअ बिजहालतिन सुम्मा यतूबून मिन करीब। बहरहाल ये एक इसकी जिमनी बात थी कि इताअत कुल्ली के जिम्मे में इन दोनों चीजों को जहन में रखिए, गुनाह का हो जाना, कुल्लो बनी आदम खत्ताउन व खैरुल खत्ताईन तव्वाबून अत्ताइबु मिन ज़म्बे कमल ला ज़म्बा लहू, बहुत इसमें हमारे लिए पुरउम्मीद बातें कही गई। अल्लाह को अपने गुनाहगार बंदे की तौबा से इतनी ही खुशी होती है जितनी के उस शख्स को होती हुई जो एक सहरा में सफर कर रहा था, एक ही ऊंट था, उसी पर उसका पानी था, उसी पर उसका राशन था, थोड़ी देर के लिए सस्ताने को लेटा, आंख खुली तो ऊंट गायब, दौड़ रहा है मशरिक में, मगरिब में, शिमाल में, जनूब में, थक हार कर बैठ गया है, अब वो मौत का इंतजार कर रहा है, ना पानी है, ना कोई गिजा है, ना कोई सवारी है कि इस सेहरा लकुद सेहरा से निकल सके। क्या अचानक देखता है कि वो तो खड़ा है, मौजूद है, तो उसे इतनी खुशी होती है कि वो कहता है अल्लाह तू मेरा बंदा मैं तेरा रब, कहना ये चाहता था अल्लाह तू मेरा रब मैं तेरा बंदा, लेकिन इतना मगलूब हो गया है उस वक्त जज्बात में खुशी के कह ये बैठा गया अल्लाह तू मेरा बंदा मैं तेरा रब।
इतनी खुशी होती है एक अल्लाह को अपने किसी गुनाहगार बंदे की तौबा से। तो ये वो है वो मसला, आर्जी फौरी लाइल्मी जहालत तूफान या किसी माहौल के फौरी असर के तहत कोई गलती हो गई फौरन तौबा की। लेकिन यह कि अगर जानबूझकर कॉन्शियस डिसीजन एक हराम शय को भी अगर मुस्तकिलन इख्तियार कर लिया, बला मन कसब सैयतन व अहातत बिही खतियतुहु फौलाइका असहाबुन नार हुम फिहा खालिदून। अब आइए नेक्स्ट, मैं जिसे आज एक नया एंगल कह रहा हूं वो क्या है। देखिए इताअत के दो पहलू हैं, इंफिरादी और इज्तिमाई। मुरी मुराद क्या है, इनकी रेशियो प्रोपोर्शन मुख्तलिफ होगी। कोई बहुत ऑर्गेनाइज्ड सोसाइटी है, स्टेट का कॉन्सेप्ट है, इज्तिमाइयत का पड़ना बहुत भारी हो जाता है, इंफिरादियत बहुत महदूद हो जाती है। कोई बड़ी प्रिमिटिव सी सोसाइटी है, ऑर्गेनाइज्ड स्टेट नहीं है, तो इंफिरादियत का दायरा वसी होता है, इज्तिमाइयत महदूद होती है, इन वेरियस प्रोपोर्शंस। लेकिन पहले इनको आइडेंटिफाई कीजिए, इससे मेरी मुराद क्या है। एक वो अल्लाह की इताअत है कि जो एक इंसान के अपने बस में है वो कर सकता है, चाहे भूख आ जाए, फाका आ जाए, नुकसान हो जाए, जान का अंदेशा हो जाए, ये कर सकता है। एक वो इताअत है जो किसी सूरत कर ही नहीं सकता जब तक के इज्तिमाई माहौल ना बदले, कितना ही सिंसियर हो, कितना ही नेक हो, कितना ही फैसला कर ले, कर ही नहीं सकता, वो उसके हाथ में है ही नहीं। एक रियासत है, ऑर्गेनाइज स्टेट है, उसका लॉ है, आप उसमें रह रहे हैं तो वही कानून चलेगा, आपके बस में नहीं है। आपका बेटा फर्ज कीजिए खुदा ना खास्ता जिना करे तो आप उसे रजम नहीं कर सकते, चाहे आपका बेटा है, यू हैव नो पावर नो अथॉरिटी। आपका अपना बेटा अपनी बेटी चोरी कर ले, आप हाथ नहीं काट सकते। मुझे याद आ रहा है लौ अन्न फातिमा बिन्त मोहम्मद सरकत, बिलफर्जी कह रहा हूं ना मैं भी, मफरूजे के तौर पर आप नहीं हाथ काट सकते। एक माशरा है जिसके अंदर पूरी मईशत जो है सूद के ऊपर है, आप सांस भी नहीं ले सकते कि जो सूद से खाली हो, इम्पॉसिबल। एक स्टेट है, आप उसके सिटीजन हैं, आप उसके कॉन्स्टिट्यूशन के लॉयल हैं, फेथफुल हैं। तो जैसा कि मैंने कहा था, ऑर्गेनाइज सोसाइटी स्टेट में यह दायरा बहुत बढ़ जाता है। ट्राइबल है वहां यह कि इंफिरादियत का काफी दायरा होता है, कानून कम से कम होते हैं, नज्म कम से कम होता है, सिस्टम जो है उसकी गिरफ्त कम से कम होती है। अब देखिए दो हैसियतें दुनिया में मुमकिन हैं, एक इंतहाई खुशबख्ती की, इंतहाई खुशकिस्मती की, कि एक इंसान एक ऐसे माहौल में पैदा हो गया है या वो हिजरत करके ऐसे माहौल में चला गया है जहां टोटल दीन गालिब है, दीन कायम, निजाम है ही दीन का, हुकूमत है ही अल्लाह की, वहां जाकर इंसान कितना हाउ एट ईज ही विल फील, नो फ्रिक्शन। वो भी अल्लाह की बंदगी करना चाहता है, माहौल भी साजगार है, पूरा निजाम भी अल्लाह की बंदगी पर है, पूरा कानून भी अल्लाह ही का नाफिस है, पूरा तालीम का ढांचा भी अल्लाह ही के हिदायत के मुताबिक है, तमाम ज़राए इब्लाग से भी उसी के मुताबिक चीजें हैं जो नशर हो रही हैं, ऑडियो विजुअल सब कुछ। इंतहाई खुशकिस्मती, मोस्ट फॉर्चुनेट, कि एक इंसान ऐसे माहौल में हो। लेकिन फर्ज कीजिए कि वो ऐसे माहौल में है जहां अल्लाह का दीन गालिब नहीं,
बहुत महदूद सा हिस्सा है जिसमें वो अल्लाह का हुक्म मान सकता है, नमाज वो पढ़ सकता है, रोजा रख सकता है, कोई नहीं रोकता। इसराइल में भी जाके पढ़ लीजिए नमाज और रोजा, अमेरिका में कर लीजिए, भारत में कर लीजिए, कोई नहीं रोकता। नोवे लेकिन बाकी वेरिंग डिग्रीज में होगा ये कि जिंदगी का 75%, 80%, 50%, 60% वो बातिल के कब्जे में है, तो वो भी तो 50%, 60% काफिर है। इज ए पार्ट एंड पार्सल ऑफ दैट एनवायरमेंट ऑफ दैट सिस्टम। कुरान के तीनों फतवे उस पर भी तो लग रहे हैं, मल्लम यहकुम बिमा अंज़ल्लाहु फौलाइका हुमुल काफिरून, मल्लम यहकुम बिमा अंज़ल्लाहु फौलाइका हुमुल फासिकून, मल्लम यहकुम बिमा अंज़ल्लाहु फौलाइका हुमुल ज़ालिमून। वही जालिम है और जालिम से मुराद मुशरिक, इन्ना शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम, वही काफिर है। बुतों से तुझको उम्मीद है, खुदा से नौमीदी, मुझे बता तो सही और काफरी क्या है। कुफर कहते किसे? वही तो फासिक है, नाहंजार है, बागी है। वेरिंग डिग्रीज के अंदर जितना भी उस निजाम की गिरफ्त है, उस दर्जे में हर वो शख्स काफिर और जालिम और मुशरिक है जो उस माहौल में रह रहा है। इन दोनों हालतों में दीन के तकाजे बिल्कुल एक दूसरे के बरक्स हो जाते हैं। अब ये पॉइंट है जो मैं चाहता हूं आज, आई वॉन्ट टू हैमर इट। अगर आप खिलाफत राशिदा के दौरान पैदा हो गए होते, मोस्ट फॉर्चुनेट, मोस्ट इजी, दीन कायम है, अल्लाह के अहकाम जारी है, सारा निजाम वही है, द होल स्टेट क्राफ्ट वो इस्लाम की बुनियाद पर काम कर रहा है, आप एक सिटीजन हैं, आपके लिए तकर्रुब बिन नवाफिल के दर्जे खुले हुए, फर्ज तो पूरे हैं, यहां नफल नमाज पढ़िए, नफल इल्म हासिल कीजिए, नफल रोजे रखते चले जाइए, नफली चिल्ले कीजिए, जो चाहे कीजिए, तकर्रुब बिन नवाफिल। और इस तकर्रुब बिन नवाफिल का दर्जा यहां तक ऊंचा हो सकता है, भैया तकर्रबो इलैया अब्दी बिन नवाफिल हत्ता अकूना, मेरा बंदा नवाफिल के जरिए से मेरा तकर्रुब हासिल करता जाता है, करता जाता है, करता जाता है, यहां तक कि मैं उसकी आंखें बन जाता हूं जिनसे वो देखता है, उसके कान बन जाता हूं जिनसे वो सुनता है, उसके हाथ बन जाता हूं जिनसे वो पकड़ता है, उसके पांव बन जाता हूं जिनसे वो चलता है। हदीस कुदसी, और सारे वहाबी भी मानते हैं इसको, ये ना समझिए कि ये किसी सूफी की बढ़ है, हदीस उन सही हूं इन द कुल मुहद्दिसीन। अल्लाह हाथ बन जाता है आपका, अल्लाह पाव बनता है आपका, अल्लाह आंख बनता है आपकी, अल्लाह कान बनता है आपकी। ये बहुत ऊंची बात है, बहुत ऊंची बात है, बहुत ऊंची बात है। लेकिन ये तकर्रुब बिन नवाफिल का दर्जा कहां आएगा? जहां आप एक इस्लामी निजाम के तहत सांस ले रहे हैं। जहां वो इस्लामी निजाम नहीं है, पहला फर्ज तन मन धन उस निजाम को बदलने के लिए लगा देना। अगर यह नहीं है तो नमाज नमाज नहीं है, मुंह पर दे मारी जाएगी। मैं जो कुछ कह रहा हूं अला वजिल बसीरत कह रहा हूं, मेरी पूरी जिंदगी के मुताले का निचोड़ है। नमाज मुंह पर दे मारी जाएगी, रोजे मुंह पर दे मारे जाएंगे। यू रिकनसाइल योर सेल्फ टू दैट सिस्टम जो मेरी बगावत के ऊपर मबनी था। पहला फर्ज ये तन मन धन, यू कैन नॉट रिकनसाइल विद दैट सिस्टम, यू कैन नॉट एक्सेप्ट दैट सिस्टम।
उसमें अपने आप को एकोमोडेट करना, उसमें अच्छे कैरियर तलाश करना, उसमें अच्छी जायदाद बनाना, उसमें पैसा जमा करना, उसमें अच्छी से अच्छी बच्चों को एजुकेशन, जाके बेहतर से बेहतर जिंदगी वो भी गुजार सकें, सबका सब हराम, मुतलकन हराम। पहला काम यह है अपनी जान, अपना माल, अपना तन, अपना धन सब अल्लाह के दीन के लिए खर्च करो। सबसिस्टेंस लेवल के ऊपर सिर्फ जान को बाकी रखने के लिए जो नागुजीर है, दैट इज अलाउड, नथिंग मोर। दिस इज द पॉइंट, क्रूशल पॉइंट। अब हमारे सामने हदीसें होती हैं और सारे फजाइल की किताबें हैं और ये हैं, जिनका ताल्लुक उस माहौल से था जबकि दीन कायम हो चुका था, उस कॉन्टेक्स्ट में बातें हो रही हैं। नफल की बात हो रही है तो, और कयामुल लैल की बात हो रही है, और जो है खत्म कुरान की बात हो रही है, और अगर फजर के बाद बैठे रहे मुसल्ले पर और दो रकत पढ़कर उठे जबकि सूरज निकल चुका है तो अब ये इतना ऊंचा सवाल, ये सारी बातें, ऑल दीज थिंग्स बिकम एब्सोल्यूटली इररिलेवेंट। द डिसाइडिंग फैक्टर इज दीन गालिब है, ठीक है, चलो नवाफिल की तरफ, किरात की तरफ चलो, जितना आगे से आगे, या तकर्रबो इलैल अब्द बिन नवाफिल, वरना तकर्रुब बिल फराइज, पहले फर्ज करने होंगे, और फर्जों में पहला फर्ज जिहाद है। नाउ प्लीज नोट दिस वर्ड, जिहाद असल में उस जिद्दोजहद का जामे उनवान है, योर स्ट्रगल अगेंस्ट दैट सिस्टम। लिहाजा انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله, integral part of the definition of a mu'min. اگر زندگی اس سے خالی ہے یا اتنی ہے, بس جتنی ہو جائے نفل کے درجے میں, اصل وقت اصل دھارا بہ رہا ہے دنیا کی طرف, دنیا کے حصول کے لیے जितना फैल सकें, जितना फल सकें, जितना फूल सकें, जितनी जड़ें गहरी जमा सकें, जितना कुछ औलाद के लिए छोड़कर मर सकें, जितना औलाद को ज्यादा से ज्यादा दुनिया की सहूलतें देने, हासिल करने के काबिल बनाकर जा सकें, सारी तो तवानाइयां और सारी कुव्वतें और सारी सलाहियतें और सारे औकात तो कपे हुए इसमें। अच्छा, आपको थोड़ा सा दीन का काम भी, आखिर धोखा तो अपने आप को देना ही है ना। इस्मत फरोश औरतें भी तो काले कपड़े पहन के जुलूस में निकलती हैं ताजियों के, और सबीलें लगाती हैं और मस्जिदें बनाती हैं। दे हैव टू डिसीव देमसेल्व्स। डाकू लोग निहायत सफाक यतीमों और बेवाओं की सरपरस्ती करते थे। हमारे माशरे में जो बस्ता अलिफ बस्ता बे के गुंडे होते हैं, उनके यहां भी नेकी का, पुण्य का, खैर का खाता होता है। इसी तरह कुछ मजहबी एक्टिविटी है। असल शय यह है किस माहौल में रह रहे हैं। बहुत खुशकिस्मत होता मैं और आप, फिर आप अच्छे से अच्छा पहनते, कोई इतराज नहीं, अच्छे से अच्छा खाते। कुल मन हर्रम ज़ीनत अल्लाह अल्लती अख़रज लिबादिही व तय्यिबात मिन अर-रिज़्क। खिलाफत राशदा में आप रह रहे हैं, आप हलाल जरिए से कमा रहे हैं, आप बहुत अच्छा खाइए, बहुत अच्छा पहनिए, बल्कि अल्लाह चाहता है कि उसकी नेमत जो उसने तुम्हें दी है वो तुम पर जाहिर हो। लेकिन प्लीज नोट द कॉन्टेक्स्ट, दीन मगलूब हो और आप अच्छा पहनने और अच्छे खाने की फिक्र में हो। मुझे जुमला याद आ रहा है हजरत अबू बकर का रजी अल्लाह तआला अन्हु, थोड़ा सा मसला हुआ था कि लोगों ने कहा कि जकात हम देंगे लेकिन जकात रियासत को नहीं देंगे, अपने तौर पर खर्च करेंगे। हजरत अबू बकर ने फैसला किया उनके खिलाफ जंग का। हजरत उमर जैसी शख्सियत भी मशवरा दे रही है कि देखें नहीं, दो फ्रंट पहले हमने खोले हुए हैं, जैश उसामा को भी आपने रोका नहीं, जाए हुजूर ने तैयार किया था,
फिर जो मुर्तदी हो गए, किसी और को नबी मान लिया, उनके खिलाफ तो जंग करनी ही करनी है, लेकिन ये तो सिर्फ नमाज भी पढ़ रहे हैं और ये ज़कात का भी इनकार नहीं कर रहे हैं, सिर्फ हमें नहीं दे रहे हैं, तो इनके साथ जरा मसलहत का तकाजा ये है कि कुछ नरमी की जाए। उनके बड़े प्यारे अल्फाज थे, अयुबद्दलुद्दीन वाना हाय, क्या दीन में तगयुर किया जाएगा जबकि अभी मैं जिंदा हूं? खुदा की कसम, अगर ये हुजूर के जमाने में जकात के ऊंटों के साथ उनके बांधने वाली रस्सी भी देते थे, और अब अगर ये कहेंगे कि ऊंट ले जाओ रस्सी नहीं देंगे, तब भी मैं कताल करूंगा, और खुदा की कसम कोई मेरा साथ नहीं देगा तो मैं अकेला जाऊंगा। और है उबर, तुम्हें क्या हो गया? तुम जाहिलियत में तो बड़े सख्त थे, इस्लाम में आकर तुम नर्म हो गए हो। ये डांट अबू बकर पिला रहे हैं उमर को रजी अल्लाह ताला अन्हु। तो अच्छी तरह जान लीजिए, अब मैं नहीं कह सकता कि मैं किस तरीके से इसको बयान करूं, कैसे ठोक ठोक कर आपके जहनों में उतार दूं। ये है असल शय, दीन का सारा स्ट्रक्चर ही बिल्कुल रिवर्स हो जाता, द होल वैल्यू स्ट्रक्चर एब्सोल्यूटली चेंजेस। दीन गालिब है तो वो सारी बातें हैं जो हमने खूब याद की हुई हैं, आशे हुकूक वालदेन भी तो है ना, आखिर बच्चों के हुकूक भी तो है ना। ये हुकूक वालदेन जो है उन मुहाजरीन को याद नहीं आए जो अपने माँ बाप को छोड़कर मदीने पहुंच गए थे, ये औलाद के हुकूक उन्हें याद नहीं आए, बीवियों के हुकूक याद नहीं आए, वो तो फैनेटिक्स थे ना, पागल थे ना। मदीने के मुनाफिकीन ने उन्हें सुफहा कहा था, बेवकूफ लोग हैं ये, अनोमिनो कमा आमना सुफहा, दिस फूल्स, दिस फैनेटिक्स। ये सारी हदीसें आपको याद हैं, फर्क है, इस्लाम गालिब है तो मसला कुछ और है। अच्छा खाएं, अच्छा पहने, नवाफिल है, नवाफिल पर नवाफिल है, जितनी तरक्की कीजिए दुनिया में करना चाहे दुनिया में कीजिए, रूहानी तरक्की करना चाहे रूहानी तरक्की कीजिए, सारे मैदान खुले हैं, इल्म में, प्रोफेशन में, किसी खास फन में तरक्की करना चाहे कीजिए। दीन गालिब नहीं है और आप खुद 50%, 60%, 70%, 90% काफिर हैं, इसलिए कि उस माहौल का जुज है जिसमें कुफर का निजाम है। तो पहला काम तो अपने आप को उस कुफर से निजात दिलाना होगा, फिर नमाज भी इसी के लिए है, वस्ताइनु बिस्सब्र वस्सला, मदद हासिल करो नमाज से। किस काम के लिए मदद हासिल करो? द मिशन टू मेक द दीन ऑफ अल्लाह सुप्रीम, अन अकीमुद्दीन। नमाज इसके लिए सबसर्वियंट है, इसके लिए मदद है, रोजा उसी के लिए जंग करने की सलाहियत पैदा करने के लिए है। इसलिए 23वें रुकू में सूरह बकरा के रोजे और रमजान के अहकाम है, 24वें रुकू में किताल शुरू हो गया है, कातिलू फी सबीलिल्लाह अल्लज़ीना युकातिलूनकुम। और अरब जो है वो रोजा रखवाते ही सिर्फ घोड़ों को थे, खुद तो रखते ही नहीं थे, क्योंकि घोड़े को इस्तेमाल करते थे लूट मार में, गारत गरी में, जंगों में, और घोड़ा है नरम नाजुक मिजाज जानवर, प्यास बर्दाश्त नहीं कर सकता, भूख बर्दाश्त नहीं कर सकता, ऊंट तो कर जाता, चाहिए था उन्हें घोड़ा, लिहाजा घोड़े को आदि बनाते थे धूप का, प्यास का, भूख का, ताकि ऐसा ना हो कि अहन मार्के का वक्त और घोड़े साहब जवाब दिए बैठे हो तो सवार क्या करेगा। तो सामा यसूमो अरबी जबान में घोड़े के लिए था, इंसानों के लिए था ही नहीं। ये तो मदीने में आने के बाद फिर हुजूर ने यहूदियों को देखा कि रोजा रखते हैं, तो आपने भी मुसलमानों से कहा आशूरा का रोजा है वगैरह वगैरह, छोड़ दीजिए इस बात को, लंबी हो जाएगी। ये सारी चीजें असल में है उस मकसद के लिए। अब देखिए कि अब प्रैक्टिकली हम आते हैं मसले के ऊपर, आई होप मैं इससे ज्यादा मैं कर नहीं सकता, मेरे लिए मुमकिन नहीं है कि मैं अपने एहसासात को जैसे कि मेरे हैं आप तक मुंतकिल कर दूं। और मैं जानता हूं ऐसे लोगों को जो 30-30 बरस से मुझे सुन रहे हैं और ये सारी बातें सुन रहे हैं और टस से बस नहीं होते,
जमी जुम्बद न जुम्बद गुल मोहम्मद, उनका वही कॉन्सेप्ट है। इसलिए कि यह कॉन्सेप्ट 1400 बरस में जाकर जो है मुकम्मल हुआ, पुख्ता हो गया। 30 बरस थे खिलाफत राशिदा के, उसके बाद डाउनफॉल, कॉन्सेप्ट स्टार्टेड चेंजिंग, दीन मजहब बनता चला गया, सारा एम्फेसिस नमाज रोजे हज इबादत पर हो गया, दीन का तसव्वुर ही खत्म। और फिर हम पर, हम में से जो लोग गुलाम रहे वो तो इतने खूगर हो गए कि मुल्ला को जो है हिंद में सजदे की इजाजत, नादा ये समझता है कि इस्लाम है आजाद। बहुत बड़े आलिम दीन ने कहा था ये कि हमें कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जो हमारे हुक्मरानों को, अंग्रेजों को परेशानी का मुजीब बन जाए, इसलिए कि उन्होंने हमें मजहबी आजादी दी हुई है, हमारे नमाज पढ़ने पे कोई कदगन नहीं है, हमारे रोजा रखने पे कदगन नहीं है, हज करने पे कदगन नहीं है, लिहाजा वी शुड बी लॉयल टू देम। मुल्ला को जो है हिंद में सजदे की इजाजत, नादा ये समझता है कि इस्लाम है आजाद। ये कॉन्सेप्ट इतने पुख्ता हो चुके हैं, इतने पुख्ता हो चुके हैं। रिचुअलिज्म, रसूमात, रह गई रस्म अजा रूह बेलाली न रही, फलसफा रह गया तलकीन गजाली न रही, नमाज ओ रोजा ओ कुर्बानी ओ हज ये सब बाकी हैं, तू बाकी नहीं। नमाजें भी हैं, रोजे भी हैं, तरावी भी हमने पढ़ी है, अब मौसम आ रहा, ईद उल अजहा भी होगी, कुर्बानी भी होगी, हज के लिए भी जाएंगे, लेकिन दुनिया पर कोई असर इसका? 30 लाख आदमी हज करके आएंगे, माशरे पर कोई जीरो के बराबर भी कोई असर है? जो खुद का जाकर करके आते हैं उन पर कोई असर होता है? जैसे गए वैसे आए, उल्टा यह कि ये और कॉन्फिडेंस ले आए कि पिछले सारे गुनाह माफ हो गए, अब असर नौ करने की छूट है। दिस इज व्हाट इज हैपनिंग। और मैं अपना 33 साल का तजुर्बा आपको बता रहा हूं, असल डिसाइसिव पॉइंट ये, इसको समझ लें अगर तो आपका पूरा तसव्वुर बदल जाएगा, वैल्यू स्ट्रक्चर बदल जाएगा, लेकिन नहीं तो फिर जो भी है वो है। अब मैं एक अमली सवाल कह रहा था कि इसमें एक बड़ा अमली सवाल है, मैं क्या करूं, मैं एक ऐसे माहौल में रह रहा हूं जिसमें अल्लाह का दीन गालिब नहीं है। मैं नमाज पढ़ रहा हूं, रोजा रख रहा हूं, मैं शराब नहीं पीता, मैं सूअर नहीं खाता, चलो मैंने अपना अकाउंट जो है बैंक में जो है करंट अकाउंट रखा हुआ है, मैंने कोई सूद नहीं लिया, ना सूद लेना चाहता हूं, क्या करूं? अकेला चना पहाड़ को तो नहीं फोड़ सकता, पूरा निजाम तो मेरे बदलने से नहीं बदल जाएगा, तो मैं तो रहा फिर 40%, 50%, 60%, 70% काफिर का काफिर। तो वस्ती वे आउट, वस्ती मखरज। बड़ी प्यारी हदीस है वो जिसमें ये अल्फाज आते हैं, हुजूर ने फरमाया इन्नहा सतकून फितनतुन, एक वक्त आएगा कि बड़ा फितना होगा। हजरत अली फरमाते मैंने फौरन अर्ज किया मल मखरजो मिन्हा या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल ये बताइए उससे निकलने का रास्ता कौन सा होगा। ये नहीं पूछा क्या फितना होगा, क्यों होगा, कब होगा, कैसे होगा, किधर से आएगा, कुछ नहीं, निकलने का रास्ता बताइए। बल्कि एक और रिवायत इस हदीस की इससे भी ज्यादा प्यारी है कि असल में हजरत जिब्राइल ने कहा हुजूर से, या मोहम्मद उम्मत अकबादक, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी सोचा है तुम्हारे बाद तुम्हारी उम्मत का क्या बनेगा? तो हुजूर पलट कर सवाल करते हैं मल मखरजो मिन्हा या जिब्राइल, ये तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम तुमने ऐ जिब्राइल मेरे सामने रखा है, तो अब आप ही बताएं इससे निकलने का रास्ता क्या होगा। काला किताबुल्लाह, वो पूरी हदीस फिर वही है, किताबुल्लाह फी है खबर मा कबलकुम व नबा मा बादकुम व हुक्म मा बैनकुम व हुवा ज़िक्रुल हकीम व हुवा सिरातुल मुस्तकीम व हुवा हब्लुल्लाहिल मतीन। इसका मखरज क्या है? ये है असल में मेरे, और अगर तो ये बात समझ में आ गई
इसके लिए तस्वुर समझ लीजिए, हमारे दीन में कफारे का एक तस्वुर है। आपने रोजा तोड़ दिया, वो तो टूट गया, क्या करूं, जुड़ तो नहीं सकता। कब अशकों से जुड़ सकता है, जो टूट गया सो टूट गया। मोती हो के शीशा जाम के बुल, जो टूट गया सो टूट गया। तुम नाहक टुकड़े चुन चुन कर दामन में छुपाए बैठे हो, शीशों का मसीहा कोई नहीं, क्या आस लगाए बैठे। वो तो टूट गया, लेकिन उसका कफारा दे दिया गया। कफारा है, कसम खाई थी, ये नहीं है कि अब तोड़ नहीं सकते, गलत खा बैठे तोड़ो, कफारा। आज मैं इस लफ्ज कफारा के हवाले से आपके सामने वो बात रख रहा हूं। अब मुझे अल्लाह ने पैदा कर दिया इस दौर में, किसी को हिंदुस्तान में पैदा किया, किसी को इंग्लिस्तान में किया है, किसी को अमेरिका में किया है, किसी को पाकिस्तान में किया है, कुछ को पाकिस्तान पहुंचा दिया है, चाहे जबरदस्ती चाहे अपनी मर्जी से, किसी को यहां पहुंचा दिया है चाहे किसी भी नीयत और किसी भी इरादे से, लेकिन अब है कहीं है, क्या करें। कोई कफारा होना चाहिए, कोई मखरज होना चाहिए, बस यही कफारा है। फिर नोट कर लीजिए, उस माहौल से सिवाय सबसिस्टेंस लेवल के और कुछ हासिल मत करो, और उस सबसिस्टेंस लेवल पर भी जो कुछ तुमने खाया पिया है और सांस ली है, सांस लिया है, जो एनर्जी क्रिएट हुई है, उसका मैक्सिमम उस जिहाद में सर्व कर दो कि इस निजाम को बदलो। तुम्हारी ये जिद्दोजहद, तुम्हारी ये कोशिश कफारा बन जाएगी उसका। माजरतन इला रब्बिकुम, माजरत पेश कर सकोगे अल्लाह के यहां, अल्लाह मैंने उस निजाम के साथ रिकंसाइल नहीं किया, अल्लाह मैंने अपनी तवानाइयों और अपनी मेहनतों से ना अपने लिए कोई जागीर बनाई, ना अपने लिए जायदाद बनाई, अल्लाह मैं कोई दौलत छोड़कर नहीं मरा, अल्लाह मैंने अपने बच्चों को भी इसी काम के लिए लगा दिया था, मैंने उनकी दुनिया से बढ़कर उनकी आकबत की फिक्र की है, नहीं कर सका, आगे कुछ नहीं हो सका, तो मैं बेबस हूं। हजरत नूह भी तो बेबस थे, क्या कर गए। लेकिन अगर किसी भी दर्जे में रिकंसिलिएशन है, कंपेटिबिलिटी है, उसको आपने एक्सेप्ट कर लिया है, उसमें फलने फूलने और फैलने का बंदोबस्त कर रहे हैं, यू आर डूम्ड। एवरीथिंग विल बी मल्टीप्लाइड बाई ए बिग जीरो एंड विल बिकम ए जीरो। ये है जो मैं समझा। इसका नाम है जिहाद, कॉन्स्टेंट फ्रिक्शन, कॉन्स्टेंट स्ट्रगल, जान माल, इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन। मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी। अब वो आयत आई, मोहब्बत में अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत के साथ तीसरी मोहब्बत जोड़ दी गई, जिहाद की मोहब्बत। अल्लाह की मोहब्बत, उसके रसूल की मोहब्बत, उसके राह में जिहाद की मोहब्बत, ये तीन मोहब्बतें जितनी भी हैं तुम्हारे अंदर एक पटड़े में डाल लो, और आठ मोहब्बतें दूसरे पटड़े में डाल लो। बाप की मोहब्बत, बेटे की मोहब्बत, भाई की मोहब्बत, बीवी की मोहब्बत और की मोहब्बत, और रिश्तेदारों की मोहब्बत, जायदाद की मोहब्बत, कारोबार की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, एट थ्री। कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक्तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तख्शौना कसादहा व मसाकिनु तर्दौनहा। आठ मोहब्बतें इधर, अहब्बा इलैकुम मिन अल्लाह व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही। अगर ये आठ मोहब्बतें ज्यादा भारी हैं तुम्हारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत से, उसके रसूल की मोहब्बत से, उसकी राह में जिहाद की मोहब्बत से, फतरबसू, जाओ दफा हो जाओ, हत्ता याती अल्लाह बे अम्री, यहां तक कि अल्लाह अपना फैसला सुना दे। वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, अल्लाह ऐसे नाहंजारों को बिल्कुल हिदायत नहीं देता।
यू डिजर्व नो गाइडेंस। कहते रहिए अल्लाहुम्मा हदिना फी मन हदैत, पढ़ते जाइए। तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। जो मैं सर बसजदा हुआ कभी तो जमीन से आने लगी सदा। तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। तुम्हारे दिलों में तो माल की मोहब्बत है, जायदाद की मोहब्बत है, औलाद की मोहब्बत है, बीवियों की मोहब्बत है, और कहीं नाम रखा हुआ अल्लाह का भी और रसूल का भी। वो छटाक है तो ये शेर है, ये क्या मिलेगा नमाज। दलकत बेचे के आ रहा है दो तस्बीह हो मुसल्ला। ये सारी गुदड़ी जो तुमने सूफियों वाली पहन ली है और मुसल्ला कंधे पर है, किस काम आएगा। दिस इज द क्रक्स ऑफ द मैटर। ये है तो सब कुछ है, और ये नहीं है तो कुछ नहीं। अब जहां तक इसका ताल्लुक है कि वो जिद्दोजहद कैसे हो, किस तरह की जाए, तरीकेकार क्या हो, उसमें मैं इस वक्त नहीं जाना चाहता। बिल्कुल डिफरेंट इशू है। यह इशू क्लियर हो जाए तो फिर आदमी खुद तलाश करेगा। इफ देयर इज नो अदर वे आउट, अब तो वो खुद तलाश करेगा। पेट खाने को मांगता है तो कहीं कोई रस्सी चलाता है, कहीं कोई टॉयलेट साफ करता है, कहीं कुछ और करता है, कहीं बर्फ के शावल उठा उठा के फेंक रहा है 10-10 घंटे। किसी को कहने की जरूरत नहीं कि यह काम जरूर करो, पेट खाने को मांगता है। इट्स योर ओन रिक्वायरमेंट। जब ये महसूस हो जाए ये मेरा फर्ज है, और ये फर्ज है, ये कोई इजाफी नेकी नहीं है, ये नवाफिल नहीं है। नवाफिल तो अगर दीन का माहौल, दीन कायम होता तो नवाफिल का मैदान था। जड़ से वो निजाम ही नहीं है तो फर्ज अहम पहला ये है कि उसको बदलो। अगर ये मालूम हो जाए कि अगर मैं ये नहीं कर रहा तो मैं काफिर शुमार हो रहा हूं, मैं जालिम शुमार हो रहा हूं, मैं फासिक शुमार हो रहा हूं। लस्त तुम्हारा शैन हत्ता तुकीमु तौरात वल इंजील वमा उंजिल अलैकुम रब्बकुम या अय्युहल लजीन आमनु लस्त तुम्हारा शैन हत्ता तुकीमुल कुरान वमा उंजिल अलैकुम रब्बकुम। अब जहां तक इसका ताल्लुक है कि वो जिद्दोजहद कैसे हो, किस तरह की जाए, तरीकेकार क्या हो, उसमें मैं इस वक्त नहीं जाना चाहता। वो एक बिल्कुल डिफरेंट इशू है। ये इशू क्लियर हो जाए तो फिर आदमी खुद तलाश करेगा। इफ देयर इज नो अदर वे आउट, अब तो वो खुद तलाश करेगा। पेट खाने को मांगता है तो कहीं कोई रस्सी चलाता है, कहीं कोई टॉयलेट साफ करता है, कहीं कुछ और करता है, कहीं बर्फ के शावल उठा उठा के फेंक रहा है 10-10 घंटे। किसी को कहने की जरूरत नहीं कि ये काम जरूर करो, पेट खाने को मांगता है। इट्स योर ओन रिक्वायरमेंट। जब ये महसूस हो जाए ये मेरा फर्ज है, और ये फर्ज है, ये कोई इजाफी नेकी नहीं है, ये नवाफिल नहीं है। नवाफिल तो अगर दीन का माहौल, दीन कायम होता तो नवाफिल का मैदान था। जड़ से वो निजाम ही नहीं है तो फर्ज अहम पहला ये है कि उसको बदलो। अगर ये मालूम हो जाए कि अगर मैं ये नहीं कर रहा तो मैं काफिर शुमार हो रहा हूं, मैं जालिम शुमार हो रहा हूं, मैं फासिक शुमार हो रहा हूं। लस्त तुम्हारा शैन हत्ता तुकीमु तौरात वल इंजील वमा उंजिल अलैकुम रब्बकुम या अय्युहल लजीन आमनु लस्त तुम्हारा शैन हत्ता तुकीमुल कुरान वमा उंजिल अलैकुम रब्बकुम। हमारे यहां तुम्हारी कोई हैसियत रिकॉग्नाइज्ड है ही नहीं जब तक कि तुम कायम नहीं करते। और कायम करने का बदल कफारा क्या है कि अपना तन मन धन लगा दो, कायम हो ना हो जाए तो क्या कहने। अगर जीत गए तो क्या कहना, हारे भी तो बाजी मात नहीं। कुल हल तरब बसूना बिना इल्ला इहदल हुस्नयैन, इन दोनों हालतों में हमारे लिए तो हुस्ना ही हुस्ना है। सबके सब मर गए, कत्ल हो गए, रूमियों के हाथों सब हलाक हो गए, तब भी हमारे लिए तो कामयाबी ही कामयाबी है। और हम जीत कर अगर आ गए तब तो तुम भी कहोगे कि कामयाबी के साथ लौट आए। तो हमारे लिए तो किस चीज से डराते हो। जब मुनाफिकीन मदीना कह रहे थे ला तनफरू फिल हार, क्या हो गया तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, अब तक तो ये अरबों के आपस की इनफाइटिंग होती थी, यू आर गोइंग अगेंस्ट रोमन एम्पायर हैविंग स्टैंडिंग आर्मीज, ट्रेंड आर्मीज, रोमन लीजेंड्स,
यू वॉन्ट टू कन्फ्रंट देम, होश के नाखून लो। जवाब क्या दिया गया? قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا هل تربصون بنا الا احد الحسنيين we don't have to lose anything, हर हाल में जीत जीत है। अगर जीत गए तो क्या कहना, और हारे भी तो बाजी मात नहीं, सक्सेस ही सक्सेस। तो वो तरीका क्या है, उसके स्टेजेस क्या है, मैंने बहुत तफसील से, अल्लाह का शुक्र है, ये चीजें अंग्रेजी में भी, मेथोडोलॉजी क्या है, रेवोल्यूशन की मेथोडोलॉजी क्या है, बस ये कि जो मैंने कल भी रात में बयान किया था कि अगरचे दीन तमाम अंबिया का एक रहा लेकिन शरीयत व मिनहाज अलग अलग रहे। शरा लकुम मिन दीन मा वस्सा बिही नूह वल्लज़ी अवहैना इलैक व मा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा, लेकिन वलिकुल्लिन जालना मिनकुम शिरातम व मिनहाजा, शरीयत सेपरेट मिनहाज सेपरेट। हमारे लिए लाजिम शरीयत मोहम्मदी और मनहज मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें सारी नफी है जी। हजरत यूसुफ ने तो यूं किया था, भाई किया था, वो तो गैर इस्लामी माहौल में जाकर और गैर इस्लामी हुकूमत के अंदर उन्होंने एक बहुत ऊंचा ऑफिस ले लिया था। उन्होंने पहले शर्त नहीं लगाई, पहले ईमान लाओ फिर मैं आके तुम्हारे यहां ये काम करूंगा। वो मनहज और मिनहाज हमारे लिए नहीं है। लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, लिकुल्लिन जालना मिनकुम शिरतन व मिनहाजा। अब आप ये कहें कि साहब उनके यहां तो शराब हराम नहीं थी, तो नहीं थी तो नहीं थी, हमारे यहां हराम है। साबिका शरीयतों में सजदा ताजीमी हलाल था, किसी के सामने झुक जाना, हमारे लिए हराम कर दी गई है। शरीयत अब मोहम्मद की है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बबुस्तफा बरसान की खीश राके दी हमाऊ, अगर बऊल रसीदी तमाम बूला हबीस। इसी तरह मनहज और मिनहाज मोहम्मद का होगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लन यस्लुहा आखिरु हाज़िहिल उम्मा इल्ला बिमा सलह बिही अव्वलुहा, इस उम्मत के आखिरी हिस्से की इस्लाह नहीं हो सकेगी मगर सिर्फ उस तरीके से जिस तरीके पर के पहले हिस्से की इस्लाह हुई थी। अब यह है आपके लिए, आपकी समझ है, आपकी सलाहियत है, आप जहीन हैं, आप तालीम याफ्ता हैं। रीड बिटवीन द लाइंस ऑफ द सीरा, मनहज अखस कीजिए सीरत से, क्या मनहज था, क्या मेथोडोलॉजी, कैसे आपने काम शुरू किया, कितने स्टेजेस से गुजरे, किसी एक स्टेज से दूसरी स्टेज में जाने के लिए क्या शर्त थी, किस दर्जे तक एक काम अकम्प्लिश हो जाए तो फिर अगले दर्जे पर कदम रखा जाए, ये सारी चीजें वो आपको डिड्यूस करनी होगी, इन्फर करनी होगी, उसका इस्तेदलाल कीजिए, इस्तिम्बात कीजिए, इस्तिखराज कीजिए और उससे निकालिए। लेकिन यह कि मैं इस वक्त उस तफसील में नहीं जा रहा हूं, सिवाय इन दो बातों के कि नंबर एक मनहज मिनहाज मेथोडोलॉजी लाजिमन सीरत मोहम्मदी से लेनी होगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और दूसरी बात ये काम हरगिज हरगिज इनफरादी तौर पर नहीं हो सकता, इसके लिए जमात लाजिम। धोखा देंगे अपने आप को अगर समझते हैं कि हम ये काम कर रहे हैं। हां एक आदमी है जमात बनाने की धुन में लगा हुआ है, अभी लोग उसके साथ नहीं आए, वो जमात के हुक्म में है। काना इब्राहिम उम्मतन कानतन, कल आ जाएंगे परसों आ जाएंगे, कोई वक्त आएगा कि गए दिन के तनहा था मैं अंजुमन में, यहां अब मेरे रास्ता और भी हैं। आखिर हुजूर को भी पहले दिन तो चार ही मिले थे, खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन, अली रजी अल्लाह ताला अन, ज़ैद इब्न हारिसा रजी अल्लाह ताला अन, चार ही तो मिले थे ना, और दस बरस में जाके भी मुश्किल 125 मिले थे। ऐसा नहीं था कि ठट के ठट लग गए हों और हजारों और लाखों आ गए। In the 10th year after the beginning of Wahi, not more than 125 or maximum 150 people were around him. Lekin jamaat, yadullahi alal jamaa, alaykum bil jamaa. Aur isme Hazrat Umar ka jo asar hai, asar ko bhi hum hadith kehte hain. Hadith do cheezon ke majmua ka naam hai, akhbar
व आसार। रसूल का कोई कौल, कोई फेल, कोई तकरीर, किसी चीज को आपने देखा और बरकरार रखा, यह खबर कहलाती है। सहाबी का कोई फेल, कोई कौल या तकरीर, यह असर कहलाती है। अखबार जमा आसार, यह हदीस है। तो असर है हजरत उमर का रजी अल्लाह ताला अन्हु। ला इस्लाम इल्ला बिल जमा, वला जमा इल्ला बिल इमारा, वला इमारा इल्ला बिल समा, वला समा इल्ला बिल ताअ। कोई इस्लाम नहीं बगैर जमात के, कोई जमात नहीं बगैर इमारत के, कोई इमारत नहीं जब तक के हुक्म सुना ना जा रहा हो, और कोई समात के मानी नहीं जब तक के हुक्म माना ना जाए। जमात एसोसिएशन नहीं, अंजुमन नहीं, सोसाइटी नहीं, इदारा नहीं, इंस्टीट्यूशन इज समथिंग एल्स, एसोसिएशन इज समथिंग एल्स, ऑर्गेनाइजेशन, पार्टी, हिजबुल्लाह, हिजबुल शैतान, क्लियर कट पोलराइजेशन। दिस पोलराइजेशन टेक्स सम टाइम, वक्त लगता है। 10-15 साल में जो खैर का आंसर था पोलराइज होकर हुजूर की तरफ आ गया, जो शैतानी एलिमेंट था वो दूसरी तरफ जमा हो गए। आयोनाइजेशन हुई है, पॉजिटिव आयंस एक तरफ, नेगेटिव आयंस एक तरफ, जाने ही जाने। इट टुक टाइम, लेकिन ये कि अब आइडेंटिफाई हो गया, उलाएका हिजबु शैतान, उलाएका हिजबुल्लाह, दिस इज द पार्टी ऑफ शैतान, दिस इज द पार्टी ऑफ अल्लाह। और तीसरी बात ये, इस जमात के जिम्मे में जमात जो है जिसमें के सम और तात हो, वो जमात है। लिसन एंड ओबे, इससे कमतर जमात नहीं है। लेकिन यह जमात मुख्तलिफ किस्म की हो सकती है। एक कॉन्स्टिट्यूशनल जमात हो सकती है, उसमें कॉन्स्टिट्यूशन को वो हैसियत हासिल होती है कि यू हैव टू ओबे इट। कोई उसका सदर बनता है तो हल्फ लेता है कि आई विल बी लॉयल टू दिस कॉन्स्टिट्यूशन। अब ये भी तो एक जमात है ना, अमेरिकन नेशन एक जमात है, उसका एक कॉन्स्टिट्यूशन है। सदर आएगा हल्फ लेगा, कोई और आएगा हल्फ लेगा, चीफ जस्टिस होगा हल्फ लेगा, उस कॉन्स्टिट्यूशन का, किसी आदमी का नहीं है उसमें हल्फ। नॉट पर्सनल एलिजियंस टू एनीबॉडी, एलिजियंस टू द कॉन्स्टिट्यूशन। इसी तरीके से जमातें बने, उनका दस्तूर हो, ये मेंबरशिप की रिक्वायरमेंट है, ये आप पूरा करेंगे मेंबर बन जाएंगे, आप अमीर मुंतखब करेंगे कसरत राय से, फिर ये कि अमीर जो है वो भी शूरा भी मुंतखब करेंगे, शूरा की राय का वो पाबंद होगा या नहीं होगा, किस दर्जे में होगा, किस दर्जे में, आप बना लीजिए कॉन्स्टिट्यूशन, और जो शख्स भी शामिल होगा वो इस कॉन्स्टिट्यूशन का हल्फ उठाएगा, टू अबाइड बाय दिस कॉन्स्टिट्यूशन। इस किस्म की जितनी जमातें हैं, प्लीज टेक इट फ्रॉम मी, मुबाह हैं, जायज हैं, हलाल हैं, बशर्ते कि उसमें डिसिप्लिन है, ओबीडियंस है। द ओनली डिफरेंस इज कि इसमें ओबीडियंस या डिसिप्लिन किसी फर्द के साथ एलिजियंस पर नहीं है, बल्कि एक कॉन्स्टिट्यूशन के साथ एलिजियंस पर है। बट यू हैव टू ओबे, लिसन एंड ओबे, कांट गो बियॉन्ड दैट कॉन्स्टिट्यूशन। तो मुबाह और हलाल और जायज हर वो जमात है, खा किसी बुनियाद पर बनी हुई हो, जिसमें डिसिप्लिन है और समोतात है, लिसन लोबे है। लेकिन मंसूस, मसनून, मासूर, ये तीन अल्फाज, मंसूस वो शय है कि जिसका जिक्र कुरान और हदीस में हो, नस ये है हमारी, मसनून वो शय है जिस पर हुजूर ने अमल किया हो, मासूर वो शय है जिस पर कि आपके बाद भी हमारी उम्मत के लोगों ने अमल किया है। सिर्फ एक तरीका है और वो है पर्सनल बैत का, शख्सी बैत, एलिजियंस टू ए पर्सन, दैट इज कॉल्ड बैत। हमारे यहां हुजूर ने ली तो बैत ली, हालांकि आप नबी थे, रसूल थे, आपकी इताअत तो करनी ही करनी थी, उसका कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, किसी और एडिशनल फॉर्मल किसी एग्रीमेंट की कोई जरूरत ही नहीं।
बट ही हैड टू लीव सम उस्वा फॉर दी उम्मा। अगर ये ना होता तो बाद में वालों के लिए, बाद में तो कोई नबी तो नहीं आना, रसूल तो नहीं आना, उस्वा कहां से आता फिर। बायाना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला समय व ताते फिल उसरे वल युसरे वल मनशते वल मकरहे वाला असरतिन अलैना वाला ला नुनाजिल अमरा लहू वाला नकुल बिल हक एनमा कुन्ना ला नखाफ फिल्लाह लौमत लाई। मुत्तफकुन अलैह, बुखारी मुस्लिम दोनों में यह हदीस मौजूद। उबादा इब्न सामित रजी अल्लाह तआला, सोचिए जब रसूल मान लिया तो ये सारी बातें कहने की जरूरत क्या है। Sometimes I do wonder, brother, when you say Allahumma taqabbal minna ruku'ana wa sujudana wa what is it? Salatana, yakfi inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim. Everything. Why to go on counting them? और क्या चीज आप अल्लाह ताला तस्बीह है, तहमीद है, तकबीर भी हम कर रहे हैं, तकबीर अना व तस्बीह अना व तहमीद अना व रुकू अना व सुजूद अना व कुलूत अना, एवरीथिंग वन थिंग सफिशिएंट। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। वाइज यरफाउ इब्राहीम अल कवाइद मिन अल बैत व इस्माईल, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। सो एक्चुअली बट हियर वी फाइंड यू नो, इताह हुजूर के लिए एक बात थी, मानना है हर हुक्म मानना, लेकिन ये सारी शर्तें क्यों दी मोहम्मद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इट वॉज नॉट एन ओरेटरी, ये कोई खिताबत नहीं थी, लफाजी नहीं थी, ये दर हकीकत उस जमात के लिए नागुजीर शराइत है। समोतात फिल उसर वल युसर, सुनना और मानना चाहे मुश्किल हो चाहे आसानी हो, वल मनशते वल मक रहे, चाहे तबीयत आमादा हो और चाहे तबीयत पर जबर करना पड़े। कोई मामला था, फैसला हुआ है जो आपकी राय के खिलाफ हुआ है, लेकिन फैसला है, अमीर का हुक्म है, अब आपको अपनी तबीयत पर जबर करना पड़ेगा उसे मानने के लिए, मानना होगा। और अगर फैसला आपकी राय के मुताबिक हुआ है तो आप बड़े इशराए सदर के साथ उस पर अमल करेंगे। वाला असरत इन आलैया, चाहे आप दूसरों को मुझ पर तरजीह दे दें, दैट इज द मेन थिंग। जमातों का बेड़ा गर्क तो होता है इस चीज से, आपने उसको क्यों बना दिया। मैं पुराना आदमी, मैं सीनियर आदमी, आपने जैद इब्ने हारसा को बना दिया, ये तो आजाद शुदा गुलाम है, बड़े बड़े जलील कद्र जो है कुरैश के सरदार इसके तहत जाएंगे, हुजूर का चचादाद भाई साथ है, जैद शहीद हुए हैं, जाफर तैयार रजी अल्लाह ताला इब्ने अबी तालिब ही वाज अंडर हिम, फिर आखिरी लश्कर में आपने उसामा को बना दिया, और सितम बाला है सितम, ए यंग मैन, इसकी कमांड में आप दे रहे हैं कि बारे साहबा को, नो, इट्स योर प्रेरोगेटिव, टू होम सो एवर यू गिव द ऑफिस, इट्स योर प्रेरोगेटिव, वी आर नॉट गोइंग टू क्वेश्चन, कभी नहीं आप पर एतराज करेंगे। अला असरत इन अलैना, आप जिसको चाहे हम पर तरजीह दें, जिसको अब आप जिम्मेदार अमीर बना देंगे उससे झगड़ेंगे नहीं, कोऑपरेट करेंगे। वाला नकूल अबिल हक एनमा कुन्ना ला नखाफ फिल्लाह लौमत लाइम, अलबत्ता जहां भी होंगे हक बात कहेंगे, जो अपनी राय है वो जरूर देंगे, जबान अपनी बंद नहीं करेंगे कि खाम खा कोई मजाक उड़ेगा मैंने ये बात कह दी, नहीं, आई वोंट विद होल्ड माई ओपिनियन, वो मैं बयान करूं। कंप्लीट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ हिजबुल्लाह एक हदीस में। बहरहाल अब आखिरी बात की तरफ मैं आ रहा हूं, जरा फिर गिन लीजिए कहां से हम चले थे। सौ बात की एक बात, हाथी के पांव में सबके पांव, एक लफ्ज इबादत पूरा कर दो, निजात भी है, फौज भी है, फलाह भी है, सब कुछ। उसमें तो यही है कि आप कामयाब हो गए तो जितना आप गुड़ डालेंगे उतना मीठा होता जाएगा, जितना और एग्जर्ट करेंगे उतना नंबर ज्यादा आते जाएंगे, वो फिर रुष्ट भी होगा, सआदत भी होगी, फौज भी होगी, फलाह भी होगी।
बट मिनिमम नजात। इबादत के दो अज्जा लाजिम, जिस्म के मानिंद विजिबल जुज, टोटल ओबीडियंस। रूह के मानिंद उसकी असल स्पिरिट, अल्लाह की मोहब्बत। ओबीडियंस और मोहब्बत में अल्लाह और रसूल दोनों यकजा, नजरी तौर पर अल्लाह अव्वल रसूल सानी, आमलन रसूल अव्वल अल्लाह सानी। ओबीडियंस में गलती हो जाए वक्ती तौर पर, गैर शौरी तौर पर, भूल में, चूक में, जज्बात के तूफान में, वक्ती तौर पर माहौल से असरअंदाज होकर, ठीक है, फौरन तौबा कर लो, अल्लाह माफ कर देगा। एक गुनाह भी अगर मुस्तकिलन जानबूझ कर अपनी जिंदगी के अंदर दाखिल कर लिया तो ये बिग जीरो है, सारा बकिया जीरो से जरब खाकर जीरो हो जाता। तीन चीजें एक्सक्लूसिव अल्लाह के लिए हैं, दुआ सिर्फ अल्लाह से, ताजीम के लिए जो मजाहिर हैं, कुनूत हो, रुकू हो, सुजूद हो, सिर्फ अल्लाह के, इखलास और एहतिसाब, मकसद हो आपका अल्लाह की रजा और जजा भी सिर्फ उसी से, ये एक्सक्लूसिव अल्लाह के लिए थी। उसके बाद हमने कहा कि इंफिरादी और इज्तिमाई, ये मुख्तलिफ दायरे होते हैं। इंफिरादी आदमी कर सकता है, चाहे दिक्कत आती है कर सकता हो, चाहे भूख आ जाए, फाका आ जाए, जान पर बन जाए, कर सकता हो, ये एक दायरा है, नहीं कर रहा तो ना हंजार है। और एक हिस्सा वो है जो कर ही नहीं सकता जब तक के निजाम ना बदले, और इसमें वेरियस वेरियंग प्रोपोर्शंस रहेंगी। अब मैं थोड़ा सा आपको उन वेरियंग प्रोपोर्शंस का और एक मुख्तलिफ नस्बत व तनासुब का एक नक्शा दिखाना चाहता हूं। बाद ममालिक ऐसे हैं इस रूए अर्जी पर, देखिए, एक है किसी और एतबार से किसी मुल्क का अच्छा होना बुरा होना, कहीं बादशाहत का निजाम है, कहीं डिक्टेटरशिप है, कहीं कुछ और है, कहीं कुछ और है, कहीं जो है बहुत करप्शन है, कहीं रिश्वत ज्यादा है, कहीं कोई कुछ और है, कुछ और। इन चीजों को छोड़ दीजिए, इस वक्त मैं खालिस शरीयत की बात कर रहा हूं, हलाल और हराम की बात कर रहा हूं। कुछ ममालिक ऐसे हैं जहां शरीयत पर अमल करने का दायरा काफी वसी है, नमाज, रोजा, हज, जकात भी आप कर सकते हैं, आपका पर्सनल लॉ भी पूरा आपके मुताबिक है, शादी, ब्याह, निकाह, तलाक टोटली आपके अपने हाथ में है, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस भी आपका चल सकता है, किसी दर्जे में हुदूद और जो शर्त जो है सजाएं, हुदूद और ताजीरात भी नाफिज हैं, अगरचे पूरा निजाम तो नहीं है अल्लाह का, टोटल तो नहीं है, सूदी निजाम है, मईशत ये है, फला है, बादशाहत है, ये है, वो है, सब कुछ है, जुल्म है, लेकिन ये चीजें इंफिरादी एतबार से दायरा वहां काफी वसी है। इसकी मिसालें हैं सऊदी अरब, ईरान ऑफ टुडे, और मुझे ज्यादा हालात मालूम नहीं है लेकिन मुझे तवक्को है कि सूडान ऑफ टुडे, और मेरे ख्याल में इसके अलावा कोई नहीं। इसके बाद एक और दायरा आता है, अब वो मेरे नजदीक उसमें टॉप पर पाकिस्तान है, नमाज, रोजा, हज, ज़कात कीजिए, पर्सनल लॉ वो भी आप वैसे कहने को वहां है कानून, लेकिन ये कि बिलफेल एक आदमी चाहे तो इस्लामी कानून पर अमल कर सकता है, इनहेरिटेंस आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, दस्तूर में तय है हाकमियत अल्लाह की, गोया के नजरी एतबार से वो मुल्क जो है वो अल्लाह की हाकमियत पर मबनी है, करारदाद मकासिद दस्तूर का जुज बन चुकी है। देखिए फिर नोट कीजिए, रिश्वत है, ये है, वो है, जुल्म है, नाइंसाफी है, ये सब अपनी जगह, मैं इस शरीयत की बात कर रहा हूं। एक आदमी खुद वहां रहते हुए चाहे भूख आए, तकलीफ आए, मुसीबत आए, उसको हर वक्त जो है गुस्सा आता रहे, ये क्यों टेलीफोन का बिल जो मुझे ज्यादा आ गया, ये क्या हो गया, मेरी जो है मेरी तो कंफर्म सीट थी, ये क्या कर रहे हैं यहां पर कि मुझे बता रहे हैं कि सीट नहीं है, वगैरह वगैरह सब कुछ, लेकिन आप शरीयत पर अमल कर सकते हैं,
तकलीफ उठाकर, मुसीबत झेलकर, पेट काटकर, फाका करके, जो भी है, बड़ा कारोबार नहीं कर सकते, छोटा तो कर सकते हैं, जिसमें ना इनकम टैक्स का मामला आएगा, ना किसी और की खबासत आएगी, ना कुछ और होगा, कर तो सकते हैं, पेट पाल सकते हैं। ये एक मुल्क है पाकिस्तान। फिर यह कि नजरी तौर पर वहां अगरचे बिल फेल नहीं है, नजरी तौर पर करारदाद मकासद, सॉवरेंटी बिलोंग्स टू अल्लाह। अब इसके बाद वो मुल्क आते हैं कि जो खालिस सेक्युलर है, लेकिन इनमें भी मेरे नजदीक एक एतबार से भारत बहुत बेहतर है। मसलन ये कि दो हिस्सों, दो मुल्कों को जेहन में रख लीजिए, एक अमरीका, या अमरीका की तरह इंग्लिस्तान और फलानिस्तान और फलानिस्तान ऑल, एक भारत, सेक्युलर है, लेकिन कम से कम आज की तारीख तक मुसलमाना ने, भारत ने अपना पर्सनल लॉ महफूज रखा। आई सल्यूट देम इन द फेस ऑफ मैक्सिमम हार्डशिप। कट्टर हिंदू तुला हुआ है कि यह कॉमन सिविल कोड होना चाहिए। इट्स वेरी लॉजिकल, उनकी बात बड़ी मंतकी है। जब कौम आप कहते हैं एक है, आप सारे जो है सियासी हुकूक वही लेना चाहते हैं कि जो हिंदुओं को हासिल है, तो अगर कौम एक है तो सेक्युलरिज्म का तकाजा तो यह है कि कॉमन सिविल कोड होना चाहिए। व्हाई दिस सेपरेट फैमिली लॉज? वहां कोई औरत बुर्का ले सकती है? बल्कि मैं समझता हूं कि जितनी औरतें बुर्के में हिंदुस्तान में आज नजर आ जाएंगी, पूरी दुनिया में किसी और मुल्क में नजर नहीं आएगी। गो एंड सी हैदराबाद दक्कन, आई सीन इट। पाकिस्तान में तो बुर्के का नामो निशान बड़ा, ढूंढ अब उसको चिरागे रुखे जेवा लेकर, गॉन। वो तो फरसूदगी की अलामत थी, गुर्बत की अलामत थी। भारत इसमें सबसे ऊंचा है। नमाज पढ़िए, रोजे रखिए, मस्जिदें बनाइए, है कुछ वो फ्रिक्शन है, मुश्किल है, जीना वही मुश्किल होता है मुश्किल जहां आसान होती है। बहरहाल इसके बाद लीस्ट जो है इस एतबार से वो ममालिक है जिनका सरे खैल अमरीका बहादुर, अमरीका शरीफ है। नमाज रोजा कर लो, नॉट इवन दी पर्सनल लॉ, कुरान मजीद में पढ़ लिया करो निकाह और तलाक के कवानीन, दैट्स ऑल, नथिंग डूइंग, सवाब ले लिया करो, तरावी में सुन लिया करो इनहेरिटेंस के लॉज, नथिंग डूइंग, कीप देम विद यू। यहां इनफिरादियत का हिस्सा, अगरचे और बड़ी सहूलत है, दुनिया बड़ी अच्छी है, खाने को अच्छा मिलता है, सिक्योरिटी बहुत है, सब कुछ है, सवाल यह है कि आपकी प्रायोरिटी नंबर वन क्या है? तो बाई चॉइस अगर किसी का मसला है तो मेरे नजदीक वो बड़ा मखदूश है। एक शख्स पैदा ही यहां हुआ है, वो बात और है बिल्कुल। वो तो ऐसे ही जैसे हुजूर मक्के में पैदा हुए, कुफरी कुफर था, स्ट्रगल करें, कोशिश करें, जिद्दोजहद करें, इसे जिद्दोजहद में जान दे दें, यू आर सक्सेसफुल। बट बाई चॉइस जहां ज्यादा दीन का हिस्सा है उसको छोड़कर जहां कम हिस्सा है वहां आना, और किस लिए आना? फॉर बेटर लाइफ, फॉर बेटर लिविंग, फॉर बेटर अर्निंग, फॉर मोर कंफर्ट्स, मोर एंजॉयमेंट्स। अब मैं कोई लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहता आगे, इट्स फॉर एवरीबॉडी टू डिसाइड हिमसेल्फ। ये ग्रेडेशन जरूर जहन में रखें। पाकिस्तान में बहुत गंद है, बहुत खराबी है, रिश्वत है, झूठ है, लेग पुलिंग है, बैक बाइटिंग है, ये है वो है, सूद तो वहां भी है, ये तो वहां भी, ठीक है, एब्सोल्युटली करेक्ट, वहां भी मईशत सूद की है, मईशत तो सारी सूद की सऊदी अरब के लिए, सारे दीनी इदारे चलते हैं वहां पर सूद के पैसों पर,
ये डॉक्टर गुलाम मुर्तजा मलिक साहब ने मुझे बताया, जो टीवी वगैरह पे काफी आते हैं, कि एक मरतबा उनकी सैलरी थी सऊदी अरब में वो काम करते थे, उसमें हाउस रेंट कई महीने जो है वो किसी गलती की वजह से वो शामिल नहीं किया गया, तो उन्होंने एक एरियर्स का बिल बनाया। अब वो बिल गया, अब वो कई महीने हो गए, जाके पूछते थे तो जवाब ये देता था माजाल किस्त, किस्त नहीं आई अभी। अब वो कई महीने सुनने के बाद कहा व्हाट इज दिस किस्त, पता नहीं आपको शेख? नहीं। इतना रुपया अमेरिकन बैंक्स में रखा गया है इस इदारे के नाम से, जिसके सूद से आपकी तनख्वाहें मिलती हैं, वो सूद की किस्त आई नहीं। जैसे दिन सऊदी अरेबिया, आखिर सारा पैटर्न तो वही है ना, सीखा तो यहीं से है जो कुछ सीखा है, फाउंडेशंस बनती हैं, जो एंडोमेंट्स होते हैं उसी से इदारे चलते हैं, आखिर और कहां से है, मौल्ली में कुल तो यही है ना। ये सूरत हाल, लेकिन फिर भी ग्रेड्स का फर्क जो मैंने आपको कहा, वहां एक शख्स जितने हिस्से पर जिंदगी में दीन पर अमल कर सकेगा कहीं और उतने हिस्से पर भी नहीं कर सकता, इस एतबार से फर्क और है। इबादत के उस कॉन्सेप्ट को सामने रखिए, इनफिरादी इज्तिमाई वेरिंग डिग्रीज। अब जाहिर बात है आखिरी पॉइंट है मेरा ये, जितनी हालत खराब है उतनी ही शदीद मेहनत दरकार होगी और उतना ही ज्यादा सवाब मिलेगा। जहां जितनी आसानी है उतनी ही मेहनत कम है उतना ही सवाब कम है, ये आज रात को जब हम सूरह हदीद पढ़ेंगे तो उसमें बात आ जाएगी। ला यस्तवी मिनकुम मन अनफक मिन क़ब्ल अल-फतह वक़ातल اولئك اعظم درجه من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا وكل وعد الله الحسنى। लिहाजा हालात की नामुसाइदगी, हालात खराब हैं, ये प्रॉब्लम्स हैं, ये तो आपके लिए मौके को ज्यादा बढ़ा रहे हैं। यू कैन अर्न मोर, ओनली यू हैव टू मेक अ डिसीजन व्हाट इज योर प्रायोरिटी नंबर वन। इन सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, द मिनिमम सबसिस्टेंस लेवल के लिए जो जरूरी है वो ठीक है, रेस्ट फॉर अल्लाह फॉर इस दीन। قل ان كان آباؤكم وابناؤكم واخوانكم وازواجكم وعشيرتكم واموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره والله لا يهدي القوم الفاسقين। मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि आप इसके लिए फर्म फैसला करें, और इसके लिए जाहिर बात है इंफिरादी हिस्से पर अमल इंफरादी होगा, इज्तिमाई पर जमात के बगैर मुमकिन नहीं। कफारा अदा करने के लिए जमात होगी, जमात जो समोतात के साथ हो, चाहे ये समोतात किसी दस्तूर का है और चाहे ये समोतात किसी शख्स का है। दस्तूर के साथ समोतात मुबाह है, जायज है, हलाल है, लेकिन एक शख्स के साथ समोतात मंसूस है, मसनून है, मासूर है, और इन दोनों के दरमियान जो फर्क व तफावुत है उसको बयान करने की जरूरत नहीं। आखिर में दोबारा याद दिला रहा हूं वो दुआ, अल्लाहुम्मा अरिनल हक्क हक्कम वरज़ुक़ना इत्तिबाअ वअरिनल बातिल बातिलम वरज़ुक़ना इज्तिनाबा, अल्लाहुम्मा वफ़िक़ना लिमा तुहिब्बु व तर्ज़ा, अल्लाहुम्मा वफ़िक़ना नहजुर कुल्ला मा तकरहुहु, अल्लाहुम्मा वफ़िक़ना नुजाहिद फ़ी सबीलिका जुहदा इस्तिताअतिना, اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا, اللهم وفقنا ان نبذل اموالنا ننفق اموالنا ونبذل انفسنا في سبيلك, اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب। ऐ अल्लाह हमारे दिलों में अगर इस वक्त खैर का कोई रुझान पैदा हुआ है, कोई अज़्म पैदा हुआ है, कोई इरादा पैदा हुआ है, तो ऐ अल्लाह इस इरादे को तकवीयत दे, उसको आगे बढ़ा, उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा।
اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات. ڈائریکٹ ایک شے فی نفس ہی حرام ہے, نجس ہے. ایک شخص کھا تو رہا ہے بکری کا گوشت, بکری بھی اس نے خود خریدی, خود ذبح کیا, صحیح تکبیر پڑھی, سب کچھ کیا, لیکن وہ بکری خریدی تھی اس نے کسی کی جیب کاٹ کے, تو کیا کھا رہا ہے؟ حرام. بکری کا گوشت ہے حرام. اس کو آپ آرگومنٹ کو بلڈ کیجئے. میں نے جو کچھ آج کہا ہے, باطل کے غلبے کے تحت زندگی گزارنا حرام ہے, الا یہ کہ آپ کی پوری توانائی اس کو بدلنے کے لیے صرف ہو رہی ہے. دس از دی کرکس آف دی میٹر. باقی تو اب ڈگریز کا فرق ہے, کوئی 50% حرام ہے, کوئی 60% ہے, کوئی 30% ہے, کوئی 100% ہے. سانس لینا حرام ہے. If you have reconciled with it, your very life is haram. باقی سب ڈگریز کا معاملہ ہو جائے گا. آپ کوئی شخص بینک کی سروس کر رہا ہے, کوئی شخص بینک سے اوور ڈرافٹ لے کے بزنس چلا رہا ہے, کوئی ایک ایسی فرم کے اندر اکاؤنٹنٹ کی حیثیت سے کام کر رہا ہے کہ جس میں بینک کا اوور ڈرافٹ بھی ہے, سب کچھ ہے, وہ انٹریز بھی پاس کر رہا ہے, لکھ بھی رہا ہے. کوئی شخص بیچارہ مزدور ہے, اس کارخانے میں کام کر رہا ہے کہ جو چل ہی رہا ہے اوور ڈرافٹ کے اوپر, بینک کے اوپر. اب یہ آپ سمجھیے کہ ایک گریڈیشن تو ہوتی چلی جائے گی. کوئی کچھ بھی نہیں کر رہا, سانس لے رہا ہے, تو حضور نے فرمایا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ انسان سود سے جو بچ بھی جائے گا, سود کے دخان اور بخار سے نہیں بچ سکے گا. ہی ہیز ٹو انہیل, سانس تو لینا ہے اسے, اور سانس کے ساتھ اس کے سود جائے گا. گندم کے ہر دانے کے اندر سود ہوگا تو کیا کرے گا؟ وہ ہے نظام کا معاملہ. اور آج دنیا میں ہم اس جگہ پہنچ گئے ہیں, نظام کی گرفت اتنی سٹرانگ ہو گئی ہے, انڈیویجول کی حیثیت بالکل نہ ہونے کے برابر رہ گئی. بہت کنٹریکٹ ہو گیا ہے, بہت محدود ہو گیا ہے انفرادی آزادی کا دائرہ. نظام جی. اور کوئی بات؟ جی میں اس مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی شخصیت سے جو حسن ظن رکھتا ہوں, اس کی بنا پر میرا یہ گمان ہے کہ شاید آپ نے سمجھنے میں غلطی کی ہو. تو میں ان کی بات کی تردید نہیں کر رہا, جو بات آپ کہہ رہے ہیں اس کی تردید کر رہا ہوں. یہ تو اس حدیث صریح کے منافی ہے کہ جو سب سے زیادہ عام ہے اور ہر مسلمان کو یاد ہے, بنی الاسلام علی خمس, پانچ چیزوں پر اسلام قائم ہے. تو مقصود بذات کیا ہے؟ اسلام یا نماز, روزہ, حج اور زکات؟ اسلام. دیر آر پلرز and pillars are there to support the roof. The roof is Islam, ibadat. Udkhulu fi silmi kaffa. Ubudullah. Islam, ibadat, itaat. Yeh sab ke sab jo hain, dar haqeeqat iske pillars hain. Arkaan-e-Islam hain. Rukun kehte hain sutoon ko. Sutoonon par imarat khadi hai. Bunyal Islamu ala khamsin. These are the supports. بدقسمتی یہ ہے کہ جب دین کی بجائے ہمارا ذہن مذہب کا ہو گیا, اس کے بعد سے ساری توجہ ان سپورٹس پر ہے, ارکان پر ہے. اور چھت کی جگہ چھوٹی سی ایک جو سیلنگ لگا رکھی ہے ہم نے, بس. شراب حرام ہے, سور حرام ہے, سود وود چلتے جاؤ, جانے دوست. وہ جو کراچی میں وہ بس والے کہتے ہیں, جانے دوست, باقی سب ٹھیک ہے. بس یہ کہ سود نہیں, یہ سور نہیں کھانا, سود کھاؤ. دال اور رے کا فرق ہے سر. تقریر تو میں نے اردو میں کی تھی, سوال انگریزی شریف میں آ رہے ہیں. اب یہ
फिर वही गोश्त के अहकाम शुरू हो गए हैं, मैं ये सवालात आज नहीं लेना चाहता। मैं नहीं चाहता कि आप लोगों का जहन जो असल थीम है मेरी गुफ्तगु का उससे जरा इधर उधर हटे। जी आपकी बहुत सी तस्वीरों में पहले भी मैंने सुना है कि आपने परफेक्ट किया है कि यहाँ की बजाय आप पाकिस्तान में जो इस्लामी निजाम को बर्बाद करने के लिए परफेक्ट करते हैं, लेकिन बहुत से उलमा के दूसरे जो जिसमें मौलाना यूसुफ इस्लाही साहब भी और दूसरे भी हैं, वो इस चीज को कहते हैं कि जो लोग यहाँ आ गए हैं ये अल्लाह ताला का एक प्रोग्राम था जिसके तहत उसने उनको यहाँ बचाया है, और उनका ये काम है कि यहाँ इस काम को जितना भी हो सकता है आगे लेके जाए चले, और जो लोग चले हैं उसमें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज्यादा फलाह की जो है ना काम से आगे बढ़े हैं, गैर मसूम हुए। उसके मतलब आपकी क्या क्या ख्याल है, ये सवाल रिकॉर्ड हो गया होगा या नहीं? नहीं हुआ होगा तो चलिए जवाब से समझ में आ जाएगा कि सवाल क्या है। देखिए मैंने एक बात अर्ज की थी, जो शख्स कहीं पैदा हुआ है उसके ऊपर पहली जिम्मेदारी उसी जगह की, उसी जगह की जबान को वो सही समझता है, सही बोलता है, उसी जबान में वो सही कम्युनिकेट कर सकता है। ये है शरीयत का मुस्तकिल उसूल। अब अगर कोई यहां पैदा हुआ है, चाहे उसके वालदेन आ गए थे यहां पर लेकिन वो तो पैदा यहीं हुआ है, उसके और जो यहां के नेटिव अमेरिकन हैं वेदर ब्लैक और वाइट कोई फर्क नहीं मेरे घर, आना ना आने का फैसला जो भी था वो उनका नहीं है, वो उनके वालदेन का था, और जहां वो है वही उन्हें काम करना, यही काम करना है। तय यहां पर भी हो जाएगा कि यहां पर भी वही रेशियो प्रोपोर्शन वही हो, प्रायोरिटीज वही हो। यह फैसला अब हर शख्स खुद कर सकता है कि मेरे यहां वाकईतन रेशियो प्रोपोर्शन क्या है। वल इंसान वाला नफ्से ही बसीरा वला वल्का माजीरा, आप मेरी जबान बंद कर सकते हैं अपने जवाब के जरिए से, आपका दिल बता देगा कि आपकी रेशियो प्रोपोर्शन इस वक्त क्या है। अगर रेशियो प्रोपोर्शन दुरुस्त है तो यहां पर भी और किसी और जगह पर भी बिल्कुल बराबर है, कोई फर्क नहीं, एब्सोल्यूटली दोनों। अलबत्ता एक और चीज यह है कि कहां आप देखते हैं कि फर्ज कीजिए किसी शख्स की रेशियो प्रोपोर्शन ठीक हो गई कि मुझे जीना है मरना है इस्लाम के लिए, अब फिजिबिलिटी रिपोर्ट देखता है कि मेरे पास जो टाइम है, मेरे पास जो वक्त है, मेरे पास जो सलाहियत है, उसका बेहतरीन मैक्सिमम आउटपुट कहां हो सकता है, यह बिल्कुल दूसरी बात। फॉर पीपल बिलोंगिंग टू पाकिस्तान द मैक्सिमम बेनिफिट कैन बी इन पाकिस्तान नॉट हियर, ये बिल्कुल दूसरी बात। आपके भाई बंद वहां, आपके बैकग्राउंड को जानने वाले वहां, आपकी अखलाकी जो है जिम्मेदारी वहां की आपकी पैदाइश है, वहां की आपकी बुनियादी तालीम थी, ये अपनी जगह पर है। और दूसरे ये कि जो भी हमें इतलाआत मिली है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उससे यही नजर आता है कि उसी रीजन में इस्लाम का बोलबाला होगा। लेकिन जाहिर बात है ये मैं अमेरिकन से नहीं कह रहा हूं, मैं अरबों से नहीं कह रहा हूं, जो ब्लैक अमेरिकन हो या व्हाइट अमेरिकन उनसे नहीं कह रहा हूं, तो यहां के काम करें, क्या पता अल्लाह ताला इस संजमीन को पसंद कर ले। बहरहाल जो यहां आ गए किसी वजह से आए, अब उसको भी छोड़ दीजिए वो माजी का है, उनके लिए या तो अगर तो तय कर ले कि अब हकीकत में चाहे फाका आए चाहे कुछ हो हमें काम यह करना है, तो फिर तो मैं पाकिस्तानियों के लिए तो प्रेफर करता हूं, स्पेशली दी फर्स्ट जनरेशन, वो अपनी अगली जनरेशन यहां से बनवा दें काम और आए वापस, उनके भांजे भतीजे और भाई और साले और बहनोई सारे वहां रहते हैं, बहुत सो के मां बाप भी वहां पर हैं, एंड वी हैव मच एट स्टेक ओवर देयर, दी ओनली कंट्री इन दी होल ऑफ दी वर्ल्ड विच वॉज फाउंडेड इन द नेम ऑफ इस्लाम। मौलाना अबुल कलाम आजाद तक का कहना यह, हालांकि वो पाकिस्तान के बहुत मुखालिफ थे, लेकिन पाकिस्तान बनने के बाद उन्होंने कहा अब पाकिस्तान के साथ इस्लाम की इज्जत वाबस्ता है। ये इसी तरह मौलाना मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हालांकि पाकिस्तान के शरीर मुखालिफ थे, दाभेल तशरीफ लाए हुए थे वो, वहां किसी ने छेड़ दिया वो, पार्टीशन के कुछ अरसे के बाद की बात है, पाकिस्तान के बारे में क्या ख्याल है, वो समझ गया कि ये क्या चाहता है मुझसे,
उन्होंने कहा कि भाई मस्जिद के तामीर होने से पहले इख्तलाफ हो सकता है कि यह जगह सही है या नहीं है, क्या साइज होना चाहिए, क्या बनना चाहिए। मस्जिद बनने के बाद मस्जिद मस्जिद है, उसकी हिफाजत हर साहिब ईमान का फर्ज है। हमें इख्तलाफ था, पहले था, यह मौलाना बदली कहते हैं, और यह मौलाना मोहम्मद मालिक कांधलवी, वो भी अफौत हो चुके, उन्होंने हमारी कुरान कॉन्फ्रेंस के अंदर ये जब कॉल सुनाया, मैं चीख पड़ा, मैंने कहा मौलाना कहां आप ये चीजें छुपाकर बैठे हुए हैं, पाकिस्तानी तो सबके सब आज भी गालियां देते हैं मौलाना मदनी को, आपने बताया नहीं यहां पर के मौलाना मदनी का तो ये वापस था पाकिस्तान बनने के बाद, पहले इख्तलाफ था, ठीक है। बहरहाल जहां तक मेरा मामला है, समझ लीजिए कि मैं उसूली एतबार से दुनिया में कहीं भी ये काम कोई भी हो करे, ठीक है, लेकिन ये कि प्रायोरिटीज ये हो, उसकी शक्ल ये हो, ये उंगली कटा के शहीदों में नाम न लिखवाया जा रहा हो, सिर्फ थोड़ी सी कल्चरल एक्टिविटी और कुछ कम्युनिटी वर्क और कुछ ये और कुछ वो और कुछ सोशलाइजेशन एंड दिस इज दावा। खुदा के लिए इस धोखे से अपने आप को निकाल लें, करें उस रेशो प्रोपोर्शन के साथ तो जहां भी चाहे करें, लेकिन यह है कि मेरा अपना एक अंदाजा है और वो ये है कि चाहे इसका इम्कान है कि हमें सख्त किस्म की कोई बीटिंग जो है हिंदुओं के हाथों और पाकिस्तान और इंडिया के हाथों हो, एक लेकिन फिर भी बिल आखिर इस्लाम का बोलबाला उसी खत्ते ज़मीन से होगा। अकूल कौल हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात।